ठीक है मैम, वी आर लाइव नाउ। जी, स्टार्ट कर दो जो। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल। आई शाश्वत निगम ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट गर्ल्स पीजी कॉलेज उज्जैन हार्टली वेलकम द इनवाइटेड स्पीकर, ऑल डिग्निटरीज, ऑनरेबल प्रिंसिपल सर, स्टाफ मेंबर्स एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स टू द थर्ड डे ऑफ 7 days ई अवेयरनेस प्रोग्राम ऑन वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन इन India, the changing paradigm, organized by Zoology and Biotechnology Department of Government Girls PG College, Ujjain, MP, a center for excellence, A-graded by NAC in 2 cycles, under the aegis of MPHEQIP, World Bank Scheme, and supported by IQSE. Presided by our principal and patron, Dr. H.L. Anijwal sir, his constant support and motivation always encourages us. Today, on the third day of e-awareness program, we have with us Dr. Suhas Kumar, IFS, former PCCF Bhopal, Madhya Pradesh. We feel highly delighted to have such a great personality with us. In the previous 2 days, we got aware about protected areas and conservation story of lion-tailed macaque from Western Ghat. Today's session will be more focused towards the various conservation strategy and efforts made in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh is also referred to as a wildlife state with numerous wildlife sanctuaries and reserves offering a chances to witness wild exotic animals in their natural habitat. In a time where animals are going extinct, Madhya Pradesh has played a pivotal part in India's wildlife conservation programs, from preserving tiger population to boosting the decline leopard counts to being the state with gharial population. Madhya Pradesh has become a long way in protecting the natural order and natural habitat for animals. Madhya Pradesh has implemented many important conservation policies and ensured a cracking on poaching, combination of which has led to MP being home to many endangered animals. Thus, today, on the third day of the program, we will get to know more about efforts made in the conservation of wildlife in Madhya Pradesh. The participants are requested to write their queries in the YouTube comment section, and their queries will be resolved after completion of the talk of the distinguished speaker. I once again welcome our eminent speaker and all the participants. Now, I invite Ms. Neha Koshti, Faculty of Zoology, for the guest introduction. Over to you, ma'am. Thank you so much, sir. Good morning to all. I express my deep gratitude toward the convener of the program for giving me an opportunity to introduce our distinguished speaker, Dr. Suhas Kumar. Dr. Kumar is a retired principal, chief conservator of forest from the Madhya Pradesh Forest Department. Out of his 35 years in the Indian Forest Service, he spent 23 years managing, supervising, and guiding the management and training officer and staff of national parks, sanctuaries, and tiger reserve of the state. He was the director of Patch National Park for almost 5.5 years. During its formative period, he headed the Wildlife Extension Faculty at Wildlife Institute of India, Dehradun, from December 1990 to April 1996, and contributed to the growth of training and publication capabilities of WII. In the field, he has been an initiator of several innovative measures. Some of his major contributions are the stabilization of region and divisional wildlife rescue squad, tiger strike force are trained and equipped, wildlife crime control setup, and the School of Wildlife Forensic and Health, the first non-invasive mass capture and relocation of hard ground barasingha. He had guided the scientific management of habitats, especially grassland and riparian and
streamline the MP Tiger Foundation Society and Park Development Fund. Dr. Kumar are trained wildlife manager, a law graduate and a hold PhD in the field of ecotourism in protected area. He has also acquired some knowledge and training in the nature interpretation and ecotourism from the USA and UK and Australia. Presently, he is a member of Chhattisgarh State Board for Wildlife, WWF India's State Advisory Board for Madhya Pradesh and Chhattisgarh, and the governing body and governing council of National Center for Human Settlement and Environment, Bhopal. He is also a member of Delhi Biodiversity Society. Earlier, he had served as a chairman for the Research Advisory Committee of MP, State Biodiversity Development Board, and member of Madhya Pradesh State Board of Wildlife for 2 terms. He was the chairman of one of the evolution constituted by NTCA in 2017 to 2018 for 13 tiger reserve of country. He writes up research paper and case study have been published in books, magazines. He write newspaper and web media. Now I invite Dr. Kumar to elide all with the source of his knowledge. Please, sir. सर प्लीज अपना माइक अनम्यूट कीजिए सर सर जी हाँ बहुत बहुत धन्यवाद सर प्लीज सार्थक आपको भी बहुत धन्यवाद और डॉक्टर लीना लखानी मैडम जिन्होंने मुझे इनवाइट किया इस कार्यक्रम में मैं उनका शुक्रगुजार हूँ बात मैं शुरू करता हूँ उसके पहले थोड़ा प्रेजेंटेशन आपसे शेयर कर लूँ फिर आगे बात करता हूँ Can you see the presentation yet? No. नहीं सर अभी स्क्रीन शेयर नहीं हुआ है सर अच्छा एक सेकेंड शेयर वाला बटन नहीं इसका दब रहा है पता नहीं क्यों आई दोनों हाँ अब आया स्क्रीन आया क्या नहीं आया नहीं सर हाँ जी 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 आ गया जी आ रहा है जी सर आप देखिए जी सर अच्छा तो सर की स्क्रीन आप मिनिमाइज कर लीजिए अच्छा मिनिमाइज कर लो हाँ तो फिर पढ़ने में दिक्कत होगी है ना क्या किया जाए थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ स्लाइटली हाँ ठीक है तो आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है खासतौर से जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए क्योंकि इतने डिटेल में शायद कहीं क्लासरूम में कभी मौका ना मिला हो जानने का कि हिंदुस्तान में जो वन्य जीव संरक्षण या प्रकृति संरक्षण के लिए जो काम हम कर रहे हैं वो एक्चुअली है क्या और वो क्यों हो रहा है उसकी स्ट्रैटेजी क्या है ये शायद बहुत ही विस्तार से कभी कहीं किसी ने बताया ना होगा आज मैं कोशिश करूंगा थोड़ा लंबा है लेकिन आपको मजा आएगा ये गारंटी है सर सॉरी फॉर द इंटरप्शन बट सर मिनिमाइज कर दीजिए आपकी स्क्रीन को उस दिन तो कोई दिक्कत पहले पहले सर मिनिमाइज कीजिए आपको दिखाई देगा इसको पहले मिनिमाइज कीजिए सर आप अच्छा ठीक है मैं कर देता हूँ ठीक है हेलो सर नहीं शो रहा है नहीं शो कर रहा है अभी तक शो कर रहा है
स्क्रीन आ रहा है? नहीं सर, नहीं आ रहा है। भाई मैंने तो जो जो किया है जो आपने बताया था। हाँ सर जी, अब देखा सर, एक बार और आप मिनिमाइज करके देखिए। एक बार मैं फिर से शुरू करता हूँ इसको। नहीं आ रहा है सर, अब इस स्क्रीन को मिनिमाइज कर दीजिए सर, पूरी जो स्क्रीन है ना इसकी, इसको मिनिमाइज कर दीजिए। यस सर, नाउ इट्स सर। सर स्लाइड शो पे कर दीजिए इसे जी। सर इसे स्लाइड शो पे ले आइए, आगे सर, आगे नहीं ऊपर सर। हाँ ये जी जी जी, ठीक है सर। जी दिख रहा है, दिख रहा है सर जी, ठीक है। तो मैं आपको ये कह रहा था कि आखिर हिंदुस्तान में जो ये शुरू हुआ उसके पहले दुनिया में कुछ हुआ होगा, तभी हिंदुस्तान में भी लोगों ने सीरियसली इसको करने का सोचा होगा। तो मैं थोड़ा आपको पीछे ले जाता हूँ, जब हम लोग जंगलों में रहते थे, आदि मानव थे, और हमारी जिंदगी बाकी जानवरों से कोई अलग नहीं थी उस समय। तो होता ये था कि हम दूसरे जानवरों की तरह जंगलों में रहते थे और जंगल से ही जीवन यापन होता था। और ये स्टार्ट हुआ, हम लोग जो है हमारे जैसे दिखने वाले जीव करीब 2.5 million years ago they arrived on earth, they evolved from the apes। और हम लोग जो है मॉडर्न, जो वाइज मैन जिनको बोलते हैं, होमो सेपियंस, they arrived only, they evolved around say 2 lakhs to 1.5 lakhs years ago. It is just 4-5 seconds if you look at the geological time scale. अगर आप उसमें देखेंगे ये जो 2 से लेके 1.5 लाख वर्ष पुरानी बातें हैं वो compare करेंगे अर्थ के evolution से, तो आपको ये 4-5 seconds से ज़्यादा नहीं है। अब ये 4-5 सेकेंड में हम लोगों ने क्या किया कि पूरे पृथ्वी पे अपना कब्जा कर लिया, और जितनी भी जैविक संसाधन थे, जितने भी जीव जंतु थे, जितने भी हमारे प्राकृतिक चीजें थी, चाहे समुद्र हो, धरती हो, सबके ऊपर अपना आधिपत्य करके हमने हर जगह अपनी छाप छोड़ दी। और वो कोई अच्छी छाप नहीं है, वो जो आज हम भुगत रहे हैं उसको, क्लाइमेट चेंज और सारी चीज़ें जो आप सुन रहे हैं, वो आदमी के इस पृथ्वी पे आने के कारण सबसे तेजी से हुआ है। तो ये हमारी स्थिति थी। हम पहले खेती करना हमने सीखा, पहले सबसे पहले तो आग लेके आए, आग बनाना सीख गए कैसे चलाना है। उसके बाद हम लोगों ने खेती शुरू कर दी, उसमें हमने जंगलों को काटना शुरू किया। और उसके बाद फिर जब वो सब हो गया, तो चूंकि ऊपर वाले ने दिमाग दिया हुआ है हम लोगों को, तो वो दिमाग इतना तेज है कि हमने कहा कि भाई खेती से काम नहीं चलेगा, अब तो कुछ और करना है। तो हमने पैसे का इजाद कर लिया, जो बार्टर सिस्टम है वो खत्म हो गया, अब पैसे का इजाद हो गया। और पैसे कैसे कमाए जाएं, उसके लिए हमने अर्थ के रिसोर्सेस को अंधाधुंध उपयोग में लाना शुरू किया। इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, और शुरुआती दौर में जब ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ उस समय रिसोर्सेज इतने ज़्यादा थे, लोगों को पता नहीं चल रहा था कि इसका परिणाम क्या हो रहा है। तो ये परिणाम दिखने लगे थे, मेरा ख्याल है 18वीं सदी के शुरुआत में ये परिणाम इंडस्ट्रियलाइजेशन के सामने आने लगे। अब अगला स्लाइड मैं आपको दिखाता हूँ। और परिणाम जब दिखने लगे तो कुछ लोगों को बहुत चिंता हुई, जो एक प्रणेता कहे जा सकते हैं मॉडर्न कंजर्वेशन मूवमेंट के, उसमें जूलियन हक्सले हैं जिनका नाम लिखा नहीं है, आल्डो लियोपोल्ड हैं जो उनके पहले आए, ये अमेरिकन नेचुरलिस्ट, फिलोसोफर, साइंटिस्ट थे,
और फादर ऑफ मॉडर्न एनवायरमेंटल एथिक्स थे। उन्होंने पर्यावरण को बचाने के लिए और पारिस्थितिकीय तंत्र को सुरक्षित रखने के लिए प्रयास करना क्यों जरूरी है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा लिखा और बोला। और उन्होंने एक बहुत अच्छी किताब लिखी है, यदि आपको मौका मिले तो इसको पढ़िए, सैंड काउंटी अल्मैनाक। ये हमें एक परिदृश्य दिखाता है कि प्रकृति क्यों आवश्यक है, और वो केवल मनुष्य के लिए नहीं बाकी सभी के लिए है, और क्यों इसे बचाना चाहिए। ये उस समय इन्होंने किताब लिखी थी जबकि ये इंडस्ट्रियलाइजेशन अपने पीक पे था, और उसी समय करीब करीब ये रैचल कार्सन थी, ये मरीन बायोलॉजिस्ट थी और कंजर्वेशनिस्ट थी। इन्होंने किताब लिखी जिसने शायद ये पहली पुस्तक थी जिसने पूरे विश्व के लीडर्स को झकझोर के रख दिया था। इस किताब का नाम था साइलेंट स्प्रिंग, और इस किताब में उन्होंने जो पेस्टिसाइड्स हैं उनका कितना दुष्प्रभाव पड़ता है और किस तरीके से वो फूड चेन के अंदर जाते हैं, उसका बायोमैग्निफिकेशन होता है और उसके कितने दुष्परिणाम होते हैं, स्पीसीज सालों साल कई पीढ़ियों तक सफर करता है उस पेस्टिसाइड के घातक परिणामों को। तो इनकी किताब की वजह से अमेरिका ने जो है अपने यहाँ एक तो पहले बनाया एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, और फिर उन्होंने DDT अपने यहाँ बैन कर लिया, लेकिन बाकी वो बनाते रहे और दुनिया भर में भेजते रहे। तो ये शुरुआत हुई, इस तरीके से लोगों ने प्रकृति के बारे में सोचना शुरू किया था। और इसी तरीके से जूलियन हक्सले जी, जिनका नाम मैंने लिया, और उनके साथ के और भी साथी, उन्होंने ईस्ट अफ्रीका में देखा कि किस तरीके से एक्सप्लॉटेशन हो रहा है नेचर का, और उस पर उन्होंने बहुत सा लेख लिखा जूलियन जी ने। और उसके बाद उन लोग लाइक माइंडेड लोगों ने IUCN इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर एंड नेचुरल रिसोर्सेज करके एक संस्था उन्होंने बनाई 1948 में, जिसमें आज 140 देश और करीब 1000 अलग अलग किस्म के लोग प्रोफेशनल जो हैं जुड़े हुए हैं। और एक ये संस्था जो है वो नेचर पे हमारे क्रियाकलापों का, मनुष्यों के क्रियाकलापों का क्या दुष्परिणाम हो रहा है और किस तरीके से हम संवहनीय तरीके से रह सकते हैं, इसकी सोचने की शुरुआत IUCN ने 1948 में कर दी थी। 1961 में IUCN के लोगों ने ही ये WWF वर्ल्ड वाइड फंड फॉर नेचर, जिसको आजकल कहा जाता है, उस समय वर्ल्ड वाइड फंड केवल इसका नाम था, तो उन्होंने ये बनाया। और इस संस्था ने पूरे विश्व में बहुत सारे कंजर्वेशन के कार्य किए। हिंदुस्तान के प्रोजेक्ट टाइगर को स्टार्ट करने में भी WWF का काफी योगदान रहा। ये सब जब होने लगा तो वर्ल्ड लीडर्स में भी प्रकृति के प्रति या पर्यावरण के प्रति थोड़ी सी चेतना जागी, और पहला जो ग्लोबल कॉन्फ्रेंस हुआ था स्टॉकहोम में 1972 में ह्यूमन एनवायरनमेंट के ऊपर, उसमें विस्तार से संवहनीय विकास की चर्चाएं शुरू हुई। और फिर IUCN ने, WWF, UNEP ने, सबने मिल के एक पुस्तक निकाली, एक वर्किंग मॉडल था कि किस तरीके से पूरा विश्व वर्ल्ड कंजर्वेशन स्ट्रैटेजी अपना के और संवहनीय विकास करे। संवहनीय विकास का मतलब कि अर्थ के रिसोर्सेज को इस तरीके से उपयोग किया जाए कि हमारी आज की जरूरतें पूरी हो जाएं और आने वाली पीढ़ियों को भी वो सारी सुविधाएं और रिसोर्सेज मिलते रहें, इस तरीके का विकास होना चाहिए। तो किताबों में ये सारी बातें बहुत तेजी से फैली, कई कॉन्फ्रेंस वर्कशॉप होने लगे, लेकिन बहुत ज़्यादा कुछ हुआ हो ऐसा नहीं लगता आज की क्लाइमेट चेंज की हालत देख के। और फिर इसके बाद अर्थ समिट हुआ, ये भी एक किसी दिशा में प्रयास था जिसमें पहली बार बायोडाइवर्सिटी के संरक्षण के लिए ग्लोबल कन्वेंशन अडॉप्ट किया गया, पूरे विश्व ने किया 1992 में कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, और इंटरनेशनल ट्रीटीज टू सेव इंडेंजर्ड एंड माइग्रेटरी स्पीसीज, ये सब तो खैर पहले हो गई थी, और भी कई जो दूसरी ट्रीटीज थी जिसमें कि आपके जो इलीगल ट्रेड ऑफ वाइल्ड लाइफ है, साइटिस जिसको बोलते हैं, वो सारी बहुत सारे कन्वेंशन साइन हुए जिसमें कि इंटरनेशनल कोऑपरेशन होता है और हम उन कन्वेंशन साइन जो भी करता है वो उनके प्रोटोकॉल से बंधे रहते हैं। अब
अब सवाल है कि हिंदुस्तान में जो मॉडर्न वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन कब स्टार्ट हुआ, क्योंकि हमारी जो सभ्यता रही है हिंदुस्तान की, इसमें कंजर्वेशन इनग्रेन्ड है इन ऑल आवर स्क्रिप्चर्स, इन आवर इवन इन द किंग्स एंड क्वींस, जो भी राज किया है चाहे वो कोई भी धर्म हो, उन्होंने वन्य प्राणियों को बचाने के लिए और पर्यावरण की सुरक्षा के लिए बहुत कुछ करते आए वो। लेकिन मॉडर्न वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन जो एक स्ट्रेटजी के तहत अभी चल रहा है, वो कब स्टार्ट हुआ? अब इसके लिए थोड़ा बैकग्राउंड देखना पड़ेगा कि क्यों इसकी जरूरत पड़ी। हिंदुस्तान में जिस तरह से ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, गन्स बन गए, गाड़ियाँ बन गई, अंग्रेजों का शासन रहा, राजा महाराजा थे, इन लोगों ने जब ये फास्ट मूविंग व्हीकल्स और गन्स मिले और खेती को काफ़ी प्रचार प्रसार मिला, खासतौर से जस्ट आफ्टर द इंडिपेंडेंस, तो एक तो हैबिटेट जाने लगे, डेवलपमेंट शुरू हुआ, उसमें फ्रेगमेंटेशन जंगलों का शुरू हुआ, वेटलैंड को रिक्लेम किए गए। इसके बाद गन्स की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ, वाइल्ड लाइफ जो है बिल्कुल नगण्य होने के गार पे आ गया था। और उस समय एक मिस्टर कैलाश सांगला जो पहले डायरेक्टर थे प्रोजेक्ट टाइगर के, जब ये प्रोजेक्ट टाइगर बना, राजस्थान के IFS अधिकारी थे, इन्होंने इस इन चीज़ों को अध्ययन किया, टाइगर के ऊपर वो अध्ययन कर रहे थे और उन्होंने इस पर काफ़ी कुछ लिखा और ये बातें उस मीटिंग में डिस्कस हुई थी और वहाँ पर निर्णय लिया गया कि कोई ना कोई ऐसा कानून बनाया जाए जिससे कि वन्य प्राणियों की सुरक्षा हो। और टाइगर की स्थिति बहुत ही ख़राब दिखने लगी, क्योंकि राजा महाराजा ऐसे ऐसे राजा थे जो 1100 टाइगर जिनके रिकॉर्ड में है, ये बड़ा दुखद है, लेकिन उसमें छूट थी तो लोग मारते थे और उसमें बहुत बड़ाई समझी जाती थी कि भाई हमने टाइगर मारा है ना, तो वो जमाने की बातें थी। अब वो नहीं होता है क्योंकि ये एक्ट आ गया, क्रिएशन ऑफ प्रोजेक्ट टाइगर, ये भी एक बहुत बड़ा एक स्टेप लिया गया था कि टाइगर को बचाने के लिए IUCN, WWF, UNEP आदि के सहयोग से भारत सरकार ने एक प्रोजेक्ट टाइगर डेजिग्नेशन स्टार्ट किया और एक डायरेक्टरेट बनाया वहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, और इन लोगों ने शुरुआत में 9 टाइगर रिजर्व पूरे कंट्री में रिकॉग्नाइज किए। तो ये कोई लीगल दर्जा नहीं होता था, एक ये ऐसा था रिकॉग्निशन जिसमें कि भारत सरकार से काफ़ी कुछ फाइनेंशियल और इक्विपमेंट वाइज सपोर्ट मिलने लगा टाइगर कंजर्वेशन और पूरे हैबिटेट के कंजर्वेशन के लिए। अब ये सवाल था कि हिंदुस्तान में चूंकि जमीन पे दबाव बहुत ज्यादा है, ज्यादातर लोग खेती करते हैं तो, और नेचुरल रिसोर्सेज पे आश्रित हैं, हमारी जो रूरल आबादी है बहुत ज्यादा है, तो ऐसे में हमारी स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए? तो एक डॉक्यूमेंट बनाया गया था 1983 में, दो बार रिवाइज हो चुका है, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, 2016 में तक चलने वाला एक डॉक्यूमेंट आया, फिर 2017 से 31 अभी जो चल रहा है वो है, और 83 में जो पहला बना था वो था। तो उसमें उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में छोटे छोटे, चूँकि बड़े नहीं बना सकते बहुत, जैसे अफ्रीका अमेरिका में अगर जाएंगे तो वहाँ क्रूगर नेशनल पार्क 19,000 स्क्वायर किलोमीटर्स का है, 5-6 हज़ार तो कॉमन बात है, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो USA हो। और अफ्रीका की खास बात यह है कि वहाँ प्राइवेट पार्क्स भी हैं जो कि इन पार्कों से जुड़े हुए हैं, बीच की जो फेंसिंग वेंसिंग थी वो भी हट चुकी हैं, बड़े बड़े कंजर्वेशन एरिया जो वहाँ बने हैं हिंदुस्तान में, वो करना बड़ा मुश्किल था क्योंकि नया आज़ाद कंट्री जो काफ़ी डेवलप करने के प्रयास में था, उनको लगा कि बहुत ज़्यादा एरिया लेकर के हम नेशनल पार्क सेंचुरी नहीं बनाएंगे, हम छोटे छोटे बनाएंगे मगर इस तरीके से हम बाकी जंगलों का मैनेजमेंट करेंगे जिससे कि जेनेटिक फ्लो बना रहे, जानवर एक जगह से दूसरी जगह जा सकें, या जो छोटे जीव हैं वो कॉन्टिन्यूसली डिस्ट्रीब्यूट रहें उस हैबिटेट के अंदर और जीन फ्लो होता रहे, बीच जो कि किसी भी स्पीसीज के लिए बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने कहा कि पूरे कंट्री में 5.6% ऑफ द ज्योग्राफिकल एरिया शुड बी ब्रॉट अंडर नेशनल पार्क सेंचुरीज फॉर द इकोलॉजिकल सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री, ये अपने सुरक्षा के लिए जो पारिस्थितिक सुरक्षा है, प्राकृतिक सुरक्षा है, उसके लिए कम से कम इतना क्षेत्र ऐसा लिया जाए जिसके अंदर हम नेशनल पार्क सेंचुरी और बाकी कंजर्वेशन रिजर्व जो भी स्टेटस है कानून के अंदर वो बनाया जाएगा। ऐसा नहीं था कि इसके पहले नेशनल पार्क सेंचुरी नहीं बने थे, पहले भी कई स्टेट्स ने अपने छोटे छोटे कानून बना करके उसके अंदर नेशनल पार्क आदि बनाए थे।
लेकिन एक सेंट्रल कानून जो है वो पहली बार आया था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, जिसके अंदर ये बनने थे, तो ये स्ट्रैटजी बनी थी राशि। और दूसरा जो मैंने आपको कहा कि बीच के जंगलों को भी आइडेंटिफाई कर लिया जाए कि जिनकी विशेष सुरक्षा की आवश्यकता हो। लोगों को साथ में लेना बहुत जरूरी है, ये उस जमाने में ही विजुलाइज किया गया था। बिना लोगों को, बिना गांव वालों को साथ में लिए, बिना उनकी विकास की सुविधा को इग्नोर किए हुए हम किस तरीके से कंजर्वेशन कर सकें, ये लोगों को साथ लेकर ही हो सकता है। इसलिए उनको साथ लेके चलना है, ये इको डेवलपमेंट का एक कॉन्सेप्ट समय आया। कंट्रोल ऑफ पोचिंग इलिसिट ट्रेड, क्योंकि ये बहुत तेजी से बढ़ रहा था और एक इंटरनेशनल ट्रेड डेवलप हो रहा था जो कि नारकोटिक के बाद एक बहुत ही बड़ा ट्रेड है, तो उसको भी कंट्रोल करने की बातें थी। और जो लास्ट चीज थी कि ये तो इन सीटू कंजर्वेशन एरिया है, नेशनल पार्क सेंचुरी, जहाँ जो है जैसा है वैसा ही प्रिजर्व होगा, कंजर्व होगा। लेकिन जो जीव जंतु तो इंडेंजर्ड हो गए हैं, जिनको की विशेष उनके जीन पूल को सुरक्षित करने की जरूरत है, उनकी ब्रीडिंग की आवश्यकता है, उनको सुरक्षित करने के लिए किस तरीके से हम करें, तो बोटानिकल गार्डन से जुलॉजिक ये जूज जिसको जुलॉजिकल पार्क कहते हैं, ये एक सी टू कंजर्वेशन एरियाज भी बनाए गए, जो आज हिंदुस्तान में करीब 164 ऐसे एरिया हैं जिसे CJD सेंट्रल जो अथॉरिटी एक्ट के अंदर जो बनी है उसने रिकॉग्नाइज किया है। वैसे 347 जो रिकॉर्डेड हैं, लेकिन रिकॉग्नाइज जो हैं वो 164। अभी आगे और बताऊंगा मैं इसके बारे में। ये जो स्ट्रैटेजी डॉक्यूमेंट है वो किस तरह का बना था वो बस आपको दिखाने के लिए बना रहा हूँ। और ये नेशनल वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान के अंदर जो उन्होंने कहा कि प्लानिंग एंड प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क होना चाहिए, तो ये कोई ऐसे नहीं कि कहीं पे भी कुछ भी बना दो है, यहाँ पे 4 बना दो, वहाँ 5 बना दो, उड़ीसा में 10 बना दो, ऐसा नहीं था। उसके लिए 1889 में ये डॉक्यूमेंट बनाया गया, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क कैसे बनेगा, उसका नाम था प्लानिंग ए प्रोटेक्टेड एरिया फॉर इंडिया। और उसके अंदर उन्होंने बायोजियोग्राफिक जोन क्लासीफाई किया था, वो 10 बायोजियोग्राफिक जोन थे जिसके अंदर कई सब जोन और प्रोविंसेस थे। और ये जो बायोलॉजिकल और जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स के कॉम्बिनेशन से जो अलग अलग किस्म के हैबिटेट इन क्षेत्रों में है और क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से, उसके आधार पे ये 10 बायोजियोग्राफिकल जोन बने, जिसमें ट्रांस हिमालयाज, हिमालयाज, डेजर्ट, सेमी एरिड, वेस्टर्न घाट्स, डेक्कन पेनिनसुला के कई भाग थे, गैंगेटिक प्लेन्स, कोस्ट, नॉर्थ ईस्ट के जो माउंटेन थे, नॉर्थ ईस्ट के जो प्लेन्स थे, वैलीज थे, आइलैंड्स, ये सारी चीज़ों को में कितने कहाँ पे बनने चाहिए ये उस किताब में, पुस्तक में तय किया गया। और उसको स्टेट्स ने कई जगह अडॉप्ट किया और नेशनल पार्क सेंचुरी जो एक्सटेंड कैटेगरी में थे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में, पहले केवल नेशनल पार्क सेंचुरी हुआ करते थे, बाद में कंजर्वेशन रिजर्व, कम्युनिटी रिजर्व भी प्रोटेक्टेड एरिया के रूप में उनको मान्यता मिल गई। जैसा मैंने बताया कि शुरुआत में प्रोजेक्ट टाइगर जब बना था तो वो एक एक दर्जा था। 2006 में जब सरिस्का में सारे टाइगर खत्म हो गए, बाद में पन्ना में भी खत्म होने की खबर आई, तो सरिस्का में जब खत्म हुआ तो एक बहुत ही सीरियस मैटर था। तो उस समय कानून में काफी अमेंडमेंट किया गया और इसको टाइगर रिजर्व को एक लीगल दर्जा दिया गया। तो उसमें कोर और बफर का कॉन्सेप्ट लाया गया। कोर जोन ऐसा है कि उसका ऑलरेडी या तो कोई नेशनल पार्क होगा या सेंचुरी होगा, क्योंकि उसको एक लीगल प्रोटेक्शन स्पेसिफिक चाहिए, तो वो कोर जोन जो होते हैं टाइगर रिजर्व के ऑलरेडी प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं। और जो बफर है उसमें मुख्यतः ऐसे क्षेत्र जंगल होने चाहिए या दूसरे क्षेत्र होने चाहिए जो प्रोटेक्टेड नहीं है, क्योंकि वहाँ हम लोगों के साथ मिलके लोगों और वाइल्ड लाइफ दोनों के लिए काम करना है बफर क्षेत्र, तो वो नहीं होना चाहिए कोई प्रोटेक्शन का दर्जा उसका अलग से सेंचुरी या नेशनल पार्क का। लेकिन कई क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ की बाहर बफर भी सेंचुरी बना हुआ है, वहाँ पे ये लोगों के साथ मिलके काम करना थोड़ा दुश्वार होता है। लेकिन अब टाइगर रिजर्व एक लीगल एंटिटी है और उसके सख्त कानून है जिसका पालन करना अनिवार्य है। अब ऐसा हो गया कि टाइगर क्षेत्र के संरक्षित क्षेत्र के कोर जोन में भी कोई भी अपराध होता है, छोटा से छोटा, तो उसमें कोई आपको फुर्सत नहीं मिल सकती, कोई बेल नहीं मिल सकता, नॉन बेलेबल ऑफेंस हो जाता है। ये जो प्लानिंग ऑफ प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क के अंदर 2019 का डेटा है एंड का, और इसमें उस समय 903 प्रोटेक्टेड एरिया हिंदुस्तान में थे, लगभग 165,000
वर्ग किलोमीटर जो कि 5.02 प्रतिशत है पूरे जियोग्राफिकल एरिया का हिंदुस्तान के, तो अभी गुंजाइश है इसको 5.6 ले जाने के लिए और भी बन सकते हैं। तो ये स्थिति है जिसमें कि नेशनल पार्क 101, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 553, कंजर्वेशन रिजर्व 86, कम्युनिटी रिजर्व 163, इस तरीके से 903 है। अब मैं आपको कॉरिडोर की बात कर रहा था, ये कॉरिडोर आखिर होता क्या है? आपको ये नक्शा यदि दिख रहा है तो आप देखें, ये बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व ये दिख रहा है आपको, ये गुरु घासीदास जो कि छत्तीसगढ़ में है और वहीं पे संजय नेशनल पार्क है हम लोगों का मध्य प्रदेश का, इसके बाद ये हमारे अचानक हमारे छत्तीसगढ़ का ये कान्हा नेशनल पार्क है नीचे, इसके बीच में जंगल पहले पूरे थे किसी जमाने में, अब उसमें काफ़ी कुछ खेत खलिहान नदी नाले थोड़े बहुत नहर ये सारी चीज़ें अभी आ गई हैं, जिससे कि बहुत आसान नहीं है टाइगरों का यहाँ से वहाँ जाना, लेकिन अभी भी टाइगर मूव कर रहे हैं रात के अंधेरे में नदी नालों के साथ साथ चल के, खेत खलिहानों से पार करके, हाईवे क्रॉस करके, आज भी टाइगर एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, जिसकी वो आइडेंटिफाइड एरिया जो हमने आपको दिखाए हैं वो है। हमारी ज़रूरत ये है कि इन क्षेत्रों को हम और सुरक्षित किस तरीके से बनाएं, किस तरीके से आवागमन बड़े जानवरों का, चाहे वो टाइगर हो, अब तो खैर अपने यहाँ हाथी भी आ गए हैं, पहले नहीं थे छत्तीसगढ़ में थे, तो अब ऐसे बड़े जानवरों के लिए कैसे आवागमन का रास्ता सुरक्षित हो, इसके बारे में आगे बताऊंगा। समय के बारे में मुझे बताते रहिएगा ताकि मैं आगे रस कर दूं कई जरूरत हो तो। आप लोगों को समझ में आ रहा है कि मैं ऐसे ही कुछ बोल रहा हूं, कोई दिख नहीं रहा है? हेलो हेलो हेलो, हाँ आप लोगों को सुनाई दे रहा है? जी सर, बिल्कुल सर, बहुत अच्छे से सुनाई दे रहे हैं, आप कंटिन्यू करें सर। अच्छा ठीक है जी सर। दिख रहा है ना स्क्रीन? जी सर दिख रहा है। तो अब आप ये सोचते होंगे, ज्यादातर लोग ये सोचते हैं कि नेशनल पार्क सेंचुरी घूमने फिरने की जगह होती है, जहाँ लोग जाके पिकनिक करते हैं, टाइगर आइगर देख आते हैं, जहाँ हाथी होते हैं हाथी देखते हैं, जहाँ राइनो होते हैं राइनो देखते हैं और मजे करके आ जाते हैं, ज्यादातर लोग यही समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। एक बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है, जैसा मैंने आपको बताया कि इस देश की इकोलॉजिकल सिक्योरिटी के लिए ये ज़रूरी है कि सारे जीव जंतु रहवास उनके सभी सुरक्षित हों, और इसी के लिए हम काम करते हैं। तो इसमें जो महत्वपूर्ण कार्य है कि भाई यदि कोई जीव जंतु है तो उसका एक रहवास है, उसका घर है, सबसे बहुत जरूरी है उसकी हैबिटेट जो है वो जीव जंतुओं के लिए ऐसा हो जिसमें कि वो रह सकें। तो कहीं कहीं ऐसे तो कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन यदि कोई स्पेसिफिक हमारा ऑब्जेक्टिव है, फॉर एग्जांपल मैं टाइगर रिजर्व की बात करूं, तो टाइगर रिजर्व है तो टाइगर उसमें प्राइम फोकस में है कि टाइगर एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है, समाप्त हो जाएगा यदि हम उसको अलग से सहायता नहीं करेंगे, तो जरूरी है कि उसके लिए प्रे हो। प्रे के लिए जो डियर फैमिली है उसके लिए पर्याप्त रहवास हो, तो वहाँ हमें इंटरवीन करना पड़ता है, क्योंकि हिंदुस्तान के जो मैदान हैं वो जो नेचुरल मैदान है वो नगण्य है हिंदुस्तान में, वो जो भी हैं वो लोगों के बनाए हुए हैं, चाहे आग से बने हों चाहे खेती के लिए बनाए गए हों, और ये वापस जंगलों में परिवर्तित हो जाते हैं यदि उसका उपयोग या उसका मैनेजमेंट नहीं होता है। तो हमें टाइगर रिजर्व में घास के मैदानों को मैनेज करना पड़ता है, और भी काफ़ी मैनेजमेंट करते हैं जो आगे देखेंगे। तो प्रोटेक्शन जो है बहुत ज़रूरी है, जैसे मैंने बताया कि इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमारा डिटरेंट है, ये जिसको फिर रोकना ज़रूरी होता है। और दो तरीके से शिकार होता है मुख्यतः, एक तो साहब वो लोग जो कि नाराज़ हैं, जैसे टाइगर लेपर्ड आदि हैं गुल्फ हैं, ये मवेशियों का नुकसान करते हैं, मैन ईटिंग भी कभी कभी हो जाती है, तो ऐसे स्थिति में लोग नाराज़ होकर भी नुकसान पहुँचाते हैं, आग लगा देते हैं या जहर दे देते हैं, तो इस तरीके की घटनाएं होती हैं। दूसरा है जो ऑर्गेनाइज क्राइम, वो बहुत खतरनाक है, वो बहुत तेज़ी से फैल रहा है, और ये बहुत बड़ा नेटवर्क है, और वो बहुत ज़्यादा निपुण और चालाक और इक्विप्ड लोग हैं जो ये काम करते हैं, लोकल गांव वालों को बहला फुसला के पैसे के लालच दे के वो ये काम कराते हैं, और ये बड़े बड़े लोगों के माध्यम से दूसरे देशों में जाता है और करोड़ों अरबों की कमाई इससे हो रही है।
तो इसको रोकने का काम। ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट, जैसे मैंने कहा कि लोग नाराज हो जाते हैं क्योंकि नेशनल पार्क सेंचुरी बनने से उनके जो वहाँ से कुछ जो लेते थे अंदर पार्क से वो नहीं ले पाते, जंगली जानवर आके खेतों में नुकसान कर देते हैं, उनके मवेशी खा जाते हैं, मैनेटिंग कर देते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में किस तरीके से लोगों की सुरक्षा हो और जानवरों को भी वन्य प्राणियों को भी नुकसान ना हो, इसके लिए हम मैनेजमेंट करते हैं। वो क्या है वो डिटेल में बाद में देखेंगे, अभी इतना ही बहुत है। री एस्टैब्लिशिंग लोकली एक्सटिंक्ट स्पीसीज, बहुत सारी स्पीसीज हैं जो रहवास बदल जाने से किसी प्राकृतिक आपदा से विलुप्त हो गए अपनी जगहों से। हिंदुस्तान में देखें तो जैसे कि ये तराई क्षेत्र में अभी तो काजीरंगा और आसाम के कुछ क्षेत्रों में वन हॉर्न राइनोसेरस है, लेकिन ये पूरे तराई बेल्ट में हुआ करते थे, यूपी में भी काफ़ी होते थे। यूपी में 84 में ही आसाम से और नेपाल से लाके राइनो बसाए गए थे जिनकी संख्या बहुत बढ़ गई। अपने यहाँ जैसे गौर लोकली एक्सटिंक्ट हो गया था बांधवगढ़ से, उनको बसाया गया है ना। बारासिंगा कई राज्यों में था, आंध्रा महाराष्ट्र मध्य प्रदेश के कई जिलों में, तो ये जो है ये भी विलुप्त हो गया, केवल कान्हा में बचा था। अब हमने उसको बोरी में ही बसा दिया, क्योंकि एक ही जगह यदि कोई सारे अंडे डाल दिए और एक पर गिर गया सभी उड़ जाएंगे, इसलिए ज़रूरी है कि ऐसे पॉपुलेशन जो काफ़ी इंडेंजर्ड है उनके पुराने रहवास स्थलों में उनको वापस बसा दिया जाए। तो ये काम हम कर रहे हैं 2009-10 से काफ़ी तेज़ चल रहा है, पहले भी प्रयास होते रहे हैं। शुरुआती दौर में 78 से लेकर 90 तक बारासिंगा के लिए काफ़ी कोशिश की गई थी, उसमें हम सक्सेसफुल नहीं हुए थे, मगर अभी हो गया। रेजिंग ऑर्फन कब्स, ये एक बहुत ही नायाब और परहैप्स दुनिया में कुछ ही देशों में इस तरह के काम हुए होंगे, टाइगर के मामले में तो बिल्कुल नहीं हुआ था। रेजिंग ऑर्फन कब्स, जैसे बच्चे जो अनाथ हो गए, मदर मर गई, बहुत छोटे बच्चे हैं, उनको मिनिमम ह्यूमन संसर्ग रखते हुए कम से कम जंगली वातावरण में जंगल के अंदर रख कर के बड़ा करना, उनको नेचुरल प्रे देते रहना और उनको फिर से पुनर्वसित कर देना अच्छे हैबिटेट में, ये काम शायद विश्व में पहली बार हिंदुस्तान में किए मध्य प्रदेश में हुआ। और इसमें हमने कान्हा में पाली गई एक टाइग्रेस T3 को लेकर के T4 को लेके हम लोगों ने पन्ना में फाउंडर पॉपुलेशन के रूप में उसको बसाया था, उसने कई बच्चे दिए जो कि आज कान्हा के पन्ना के पॉपुलेशन को बढ़ाने में काफ़ी उनका योगदान है, उसकी बहन ने भी दिए। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये भी स्टार्ट किया है जिसमें कि ऑर्फंड कब्स को हम नियर नेचुरल कंडीशन में रख करके उनको फिर से रिहैबिलिटेट कर देते हैं। दूसरा, जहाँ पे जानवर बढ़ गए जैसे चीतल कहीं सरप्लस हो गया, हैबिटेट को नुकसान हो रहा है ओवरग्रेजिंग की वजह से, बीमारियाँ फैल रही हैं ज़्यादा पॉपुलेशन कंजेस्टेड होने की वजह से, तो ऐसी जगहों से हम हेल्थ स्क्रीनिंग करने के बाद जानवरों को दूसरे खाली रहवास स्थलों पे ले जाके छोड़ने में अब बिल्कुल सक्षम है मध्य प्रदेश में। वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कंटिन्यू, क्रिएटिंग इनवायलेट स्पेस थ्रू वॉलंटरी रिलोकेशन, एक बहुत ही लोगों को लगता है कि ये जबरदस्ती गांव वालों को क्यों निकालते हैं, लेकिन एमपी में तो एक बहुत ही बढ़िया ट्रैक रिकॉर्ड है, हमने कहीं कहीं कोई जबरदस्ती से किसी को नहीं निकाला और जो भी किया गया है वो लोगों की सहमति से। स्थिति ये है कि देहवा ये लोकेशन इतना अच्छा हुआ है कि कई नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड मिले हैं, लेकिन लोगों का अवार्ड मिला ये कि जो लोग बिल्कुल तैयार नहीं थे जाने के लिए, जब उन्होंने अपने दूसरे गांव वालों को देखा कि उनको अच्छी जगह बसाया गया है, उनकी स्थिति अच्छी है, वो जो अभी के दुनिया से जुड़ गए हैं और अपने अच्छा जीवन यापन कर रहे हैं, तो अब ऐसे लोग जो बिल्कुल ही नहीं जाना चाहते वो भी उस बीहड़ वनों से जहाँ ना मेडिकल सुविधा हो रही थी, ना आने जाने की सुविधा थी, बरसात में कट ऑफ हो जाते थे, ऐसी जगहों से निकल के अच्छी जगहों पे वो बस रहे हैं खुद ही। कोई ऐसे अच्छे पैकेजेस हैं जिसके अंदर उनको या तो बसा देते हैं हम पूरी तरीके से, या यदि वो कहते नहीं हमें पैसे चाहिए तो वो भी एक कंट्रोल तरीके से कलेक्टर आदि के सुपरविजन के अंदर वो पैसे इस तरीके से रिलीज किए जाते हैं कि वो सही जगह जाएं, घर बना लें और वहाँ रहें। तो एमपी में 185 गांवों को
अभी समझिए 2013 से लेके अभी तक कर दिया है। कुछ गांव को सेंचुरी में चूंकि रिटेन हो सकते हैं, गांव ले जाना चाहते थे उनको वहीं रखा है, तो ऐसी व्यवस्थाएं हमने की हैं। मध्य प्रदेश रैपो बिल्डिंग विथ लोकल पीपल इको डेवलपमेंट, ये इको डेवलपमेंट इनिशिएटिव जो है उसके अंदर जो कुछ एक्सपेरिमेंटल काम हुए हैं काना, वो बहुत का परिणाम अच्छा था। वोकेशनल फील्ड ट्रेनिंग दी गई थी बच्चों को, गांव के 8वीं 10वीं पास बच्चे बच्चियों को, उसमें से कई फॉरेन में जाकर के अब अच्छे अच्छे होटलों में काम करें, हिंदुस्तान में तो कर ही रहे हैं। दिक्कत ये होती है कि जो रिमोट एरियाज के ग्रामीण हैं उनके माता पिता बच्चों को ज़्यादा दूर नहीं भेजना चाहते, तो कुछ बच्चे नहीं जाते हैं लेकिन कई बच्चे जाते हैं, तो वोकेशनल ट्रेनिंग है। बाकी तो मैकेनिकल ट्रेनिंग देते हैं, जैसे रिपेयर आदि कर सकें, गाड़ी ठीक कर सकें, गाड़ी ड्राइविंग की ट्रेनिंग दी जाती है। तो इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं जिसका कि बेहतर परिणाम मिल रहा है। पहले भी इको डेवलपमेंट के कई इनिशिएटिव लिए गए थे, उसका परिणाम उतना अच्छा नहीं था, मगर काना के इस एक्सपेरिमेंट को बाकी जगहों पर भी किया जा रहा है, महाराष्ट्र में भी इसको किया गया है, इसका परिणाम अच्छा आया। वाइल्ड लाइफ हेल्थ एंड फॉरेंसिक, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, शायद इसमें भी अग्रणी है मध्य प्रदेश, क्योंकि हमने 1996 में ही एक सेंटर बना लिया था वेटनरी कॉलेज जबलपुर के साथ मिलके, उस समय जो यूनिवर्सिटी थी जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय के साथ मिलके, और 2008 में हमने उसको वाइल्ड लाइफ हेल्थ एंड फॉरेंसिक्स के लिए एक बहुत ही शानदार यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट बनाया है, वो अपने वहाँ जो वेटनरी साइंस यूनिवर्सिटी के साथ मिलके, और ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। रिसर्च और मॉनिटरिंग, इसको हम इनकरेज करते हैं, पूरी गाइडलाइंस हैं किस तरीके से कोई रिसर्च कर सकता है, रेपिटेशन ना हो इसका ध्यान रखते हैं, और इसके लिए एक एडवाइजरी बॉडी है चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन क्या वो देखती है, और बहुत तरीके के रिसर्च हर समय चलते रहते हैं। अब थोड़ा कितना टाइम है मेरे पास, थोड़ा बताएंगे कोई? हेलो हेलो जी सर, अभी है आप कंटिन्यू कर सकते हैं सर, 15-20 मिनट्स और कंटिन्यू। अब मैंने कहा था हैबिटेट मैनेजमेंट के बारे में, मैंने कहा कि हम करते हैं, तो जानना जरूरी है कि हैबिटेट है क्या। वैसे मैं कहूँ तो आपके सिर पे जो बाल है वो भी हैबिटेट है, वो क्यों? क्योंकि जो जू हैं उनके लिए वो हैबिटेट है, भले आप ना चाहते हो लेकिन वो तो उसका हैबिटेट हो जाता है। तो हैबिटेट कुछ भी हो सकता है, हैबिटेट वो जगह है जहाँ की आप किसी जानवर के होने की उम्मीद कर सकते हैं, और एक निश शब्द आता है, निश वो जगह है जहाँ अपने जीवन के विभिन्न कार्यकलापों को वो पूरा करता है, जैसे रहता है, खाना खाता है, ब्रीडिंग करता है, टहलता है, घूमता है। तो ये हैबिटेट और निश जो है उसका एक प्रबंधन हमको करना पड़ता है, और ये हैबिटेट के जो एलिमेंट्स हैं उसमें क्या है, उसमें खाना है, पानी है, कवर है, कवर मतलब सेल्टर ब्रीडिंग कवर हो सकता है, कवर कई तरीके के होते हैं बताऊंगा, और स्पेस है जो मूवमेंट का है, बहुत सारे जानवर बहुत दूर नहीं जाते, बहुत सारे जानवर का होम रेंज बहुत बड़ा होता है, टाइगर है वो बहुत लंबे लंबे जाता है, तो इस तरीके की जरूरतें होती हैं। और जो कवर है उसका फंक्शन क्या होता है, जो कवर या सेल्टर जिसको बोल सकते हैं, रेस्टिंग है, फीडिंग है, ब्रीडिंग है, एम्बुस है कि जहाँ छिप के वो, जैसे टाइगर की हालत है कि वो छिप के घात लगा के शिकार करता है, तो एम्बुस कवर। तो अगर घास के मैदानों में अगर कहीं कहीं बीच बीच में झाड़ियाँ ना हो या ऊंची घास ना हो तो एम्बुस करना मुश्किल होगा, तो वो हम जब घास के मैदानों का मैनेजमेंट करते हैं तो हम ये ध्यान रखते हैं कि उस तरीके के घास हो जो काफ़ी ऊँचे हो, या कुछ ऐसे पेड़ हो जो फलदार हो, जैसे डिजिबस है वो कहीं कहीं पर हों मैदानों के अंदर, है ना, जो लेग्यूम है उनकी झाड़ियाँ हों, इसकी वजह से एनिमल एम्बुश कर सके, और मूवमेंट ये कवर के काम है। बहुत सारे जो स्पीसीज हैं वो जनरलिस्ट होते हैं, वो किसी प्रकार के रिसोर्सेस को आसानी से यूज कर लेते हैं, जैसे चीतल है, जंगली सुअर है, स्लॉथ बियर है, लेपर्ड है, जैकल है, ये कुछ भी खा सकते हैं। लेपर्ड के लिए जरूरी नहीं है कि बहुत बड़े शिकार मिले तभी वो सर्वाइव करेगा, कई बार डायर सिचुएशन में वो छोटे छोटे जीव, रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस, ये सब खा के भी जिंदा रहा है, ऐसी जगहों में जहाँ कोई जीव जंगली जीव नहीं है, ऐसा हम लोगों ने खुद देखा है। चीतल है, ये इसके घास की कोई च्वाइस नहीं है, ये सब चीज़ खा लेता है, ब्राउज भी करता है, घास भी खाता है, वाइल्ड भी कुछ भी खा लेता है, ओमनीवोर है, स्लॉथ बियर भी ऐसा ही है, जैकल है वो फ्रूट भी खा लेगा, वो
तो इस तरीके के जो जीव हैं उनको जिंदा रहने के लिए ज़्यादा तकलीफ नहीं होती और ये जल्दी ख़त्म नहीं होते इसी वजह से। तो लेपर्ड ज़्यादा मरते हैं लेकिन टाइगर ज़्यादा वल्नरेबल, क्योंकि लेपर्ड एक वर्सेटाइल एनिमल स्पेशलिस्ट, जैसे हॉक डियर है, आप जैसे तराई के मैदानों में जाएं तो दुधवा में या कतरनिया घाट में और या काजीरंगा में, तो एक डियर की प्रजाति जो हमारे यहाँ नहीं है हॉक डियर, ये हॉक डियर जो है स्पेशलिस्ट हैं, ये बहुत ही कोमल घास के सूट खाते हैं। उसके लिए जरूरी होता है कि ऊंची ऊंची घास के मैदान होते हैं तराई में, तो कि वो हटे ऊपर का सूखा हिस्सा, क्योंकि कैम्बियम नीचे होता है घास में, तो नीचे का हिस्सा तब मिलेगा इनको ऊपर हटाने के लिए, वहाँ राइनोसेरॉस है तो तराई में है ना, तो वो हटाता था, अब राइनोसेरॉस कम हो गया तो लोग जंगलों को जलाते हैं मैनेज करने के लिए, ताकि नीचे के दलदली क्षेत्र में ऊंचे घास के मैदान है तो उसमें नीचे से कोपले फूटती हैं, वो हॉग डियर खाता है। तो देखिए दोनों का संबंध देखिए आप, कि एक कोर्स ईटर जैसे वाइल्ड बफेलो हो या हॉग डियर हो या एलिफेंट हो, इन लोगों का रोल क्या है, ये ऊपर के कोर्स ग्रासेस फीड करते हैं तो हॉग डियर जैसे स्पेशलिस्ट जिंदा रहते हैं। बालासिंगा बहुत ही सेलेक्टिव घास प्रजातियों खाता है और इनके प्रजनन के लिए भी घास के टफ्ट वाले घास, ऊंचे घास बहुत जरूरी है, जो कि उसी में ये फॉनिंग करता है ताकि वो बच्चों को प्रोटेक्ट कर सके। जायंट स्क्वायरल हैं, इनके लिए रिपारियन वेजिटेशन चाहिए, ऊंचे अर्जुन तमिलने अर्जुन जैसे बड़े बड़े पेड़ हों, क्योंकि ज़्यादातर ऊपर ही अपने जीवन यापन करता है, नीचे शायद ही कभी आता है। लैंड-टेल्ड मकाक है जो साउथ में मिलता है वेस्टर्न घाट तो के जंगलों में रिपारियन एरियाज में, तो ऐसे जो जीव हैं ये स्पेशलिस्ट हैं, इनके लिए विशेष प्रयास करना पड़ता है। कुछ जानवर बहुत दूर दूर जाते हैं, जैसे मैंने कहा हाथी जो है तो वो उनका माइग्रेशन होता है, अभी मैं आपको दोनों में फर्क समझाऊंगा माइग्रेशन और मूवमेंट के अंदर। माइग्रेशन ऐसा है कि वो सीजनली होना ही है उसको, ये है नेचर का तरीका कि रिसोर्सेस को किस तरीके से मौका दिया जाए कि वापस वो अपने को रिगेन कर ले। तो हाथी यदि जहाँ का खा रहे होते हैं बहुत नुकसान होता है, काफ़ी बड़े पेड़ पौधे गिरते भी हैं, तो उनको पता है हाथियों को, तो जब वो कुछ दिन तक एक जगह पर रहते हैं उसके बाद उनको लगता है कि नहीं अब यहाँ नहीं रहना, तो वो लंबा जाते हैं, चार चार पाँच पाँच सौ किलोमीटर दूर चले जाते हैं, है ना, मोतीचूर के हाथी जो है ये आपके देहरादून के पास, वहाँ से चल के वो जाते थे कॉर्बेट के मैदानों। अब ये कॉर्बेट के मैदानों के बीच में हम लोगों ने डेवलपमेंट में बड़े बड़े हाईवेज बना डाले, रेलवे लाइन बन गई, नहरें खुद गई, एमुनिशन डंप बन गया आर्मी का, तो हाथियों का आना जाना बंद हो गया और उसके बाद उत्पात उन्होंने मचाया, तो लोगों ने कहा कि हाथी उत्पात करते हैं। अब बताइए हाथी उत्पात तो स्वयं नहीं कर रहे थे, हमने उनको ऐसे मजबूर कर दिया कि वो अब माइग्रेट नहीं कर सकते, तो वहीं खेतों को रेड करते हैं, घरों को रेड करते हैं। तो ये स्थिति पैदा होती है जब हमारा डेवलपमेंट पारिस्थितिकीय तंत्र के विरुद्ध जाके डेवलपमेंट करना चाहता है। तो लॉन्ग जी हाथी हो गया, अब टाइगर जो है वो कोई माइग्रेशन नहीं है, उसका कोई सीजनल मूवमेंट नहीं है, वो मूव करता है, लंबा लंबा जाता है, दूसरे हैबिटेट ढूंढता है, वहाँ बढ़ जाता है या नहीं तो वापस आता है। तो ये स्थिति है, तो दोनों में फर्क है, लेकिन लॉन्ग रेंजिंग स्पीसीज है। और जो छोटे जीव हैं, जो उड़ने वाले जीव हैं, उनको कोई बैरियर नहीं है, वो आसानी से आ जा सकते हैं। बैरियर्स हैं उनके लिए, जैसे माइक्रोवेव टावर्स हैं, हाई टेंशन लाइन्स हैं, बड़े बड़े विंड मिल्स हैं, दीज आर दी बैरियर्स फॉर स्पीसीज जो उड़ते हैं, है ना। लेकिन जो जमीन में रहने वाले छोटे जीव हैं, यदि हमने जंगलों को पार्कों में न केवल बचाया बाहर ही बचाया, तो फिर वो कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन के कारण जेनेटिक फ्लो होता रहेगा और वो स्पीसीज लॉन्ग टर्म तक बचेंगे। जैसा मैंने आपको अभी काजीरंगा का एग्जाम्पल दिया कि किस तरीके से राइनो और का संबंध है, फीडिंग सक्सेशन जिसको बोलते हैं हॉग डियर का, कि ये कोई अलोन नहीं है, एक के रहने से दूसरा जो स्पीसीज है उसको फायदा होता है। जैसे कई जानवर ऐसा है कि खुद अपना खोडर बना सकते हैं किसी भी मरे हुए पेड़ में या पहले से बने हुए फंगस के वजह से जिंदा पेड़ों में खोडर बन जाते हैं। तो ऐसी जगहों के अंदर अलग अलग जीव जंतु रहते हैं, तो फंगस के द्वारा किए गए काम से किसी का घर बनता है,
है ना, उसमें सीवेट जाके रह सकता है, उसमें स्पिरल्स रह सकती हैं। तो ये घर बनाने का काम भी नेचर खुद ही कर रहा है। कुछ कुछ बर्ड्स खुद ही अपना घर बना लेती हैं, उसमें दूसरे बर्ड्स रहते हैं, रेप्टाइल्स रहते हैं। तो इस तरीके का जो एक संबंध है वो नेचर में अपने आप होता रहता है। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है कि वाइल्ड लाइफ हैबिटेट, बृहत हैबिटेट तो आप जानते हैं, जंगल है, फॉरेस्ट, स्क्रब लैंड है जिसमें कि ओपन फॉरेस्ट होते हैं, छोटी छोटी झाड़ियाँ होती है, मैदान होते हैं, रॉकी वेस्टलैंड होते हैं। लगता है कि ये तो रॉकी वेस्टलैंड है लेकिन वो भी एक हैबिटेट है, उसमें भी रियर इंडेंजर्ड एंडेमिक स्पीसीज हो सकते हैं। लोग कहते हैं ना कि ये तो भाई वेस्टलैंड है, इसको तो दे दो, इसमें फैक्ट्री बना लेते हैं, लेकिन वास्तव में उसका अध्ययन करना चाहिए कि उसमें क्या है पहले नेचुरली, और तब निर्णय ऐसा लेना चाहिए। कुछ भी वेस्ट नहीं है नेचर में, ग्रासलैंड्स हैं, वेटलैंड्स हैं, स्वाम्स हैं, ये बड़े बड़े यूनिट्स हैं हैबिटेट के, अलग अलग किस्म के हैबिटेट, अलग अलग जीव जंतु के असेंबलीज मिलेंगे, डेजर्ट्स हैं, मैनग्रोव्स हैं, कोल्ड डेजर्ट्स हैं जो कि लद्दाख में मिलते हैं। तो इस तरीके जो अलग अलग बड़े यूनिट्स हैं। दूसरा है जियोमॉर्फिक, वो आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, जियोमॉर्फिक और बायोलॉजिकल वो मैं फोटो से आपको बताऊंगा, जैसे क्लिफ्स, कैनियन, गॉर्जेस, रवीन्स, ओवरहैंग्स, ऐसे बोलने से आपको समझ नहीं आएगा कि क्या है। अभी आपको मैं बताता हूँ कि वो क्या है। अच्छा, आदमी के द्वारा भी बहुत सारे हैबिटेट बनाए गए हैं, जैसे आपने सुना होगा दुधवा तराई के क्षेत्र में जो नेशनल पार्क्स हैं, टाइगर रिजर्व्स हैं, वहाँ भारी कॉन्फ्लिक्ट है लोगों के साथ। कारण ये है कि वहाँ गन्ने की खेती होती है, गन्ने का खेत जो है वो परपेचुअली प्रेजेंट रहता है फील्ड के अंदर, वो एक बहुत ही सुंदर हैबिटेट है जीव जंतुओं के लिए। टाइगर्स भी वहाँ जाके ब्रीड करते हैं। अब आदमी और टाइगर एक ही खेत में हैं तो ये होगा, लड़ाइयाँ होंगी, क्योंकि वो अपने आप को बचाएगा, आदमी अपने आप को बचाएगा, तो कोई ना कोई तो मरेगा उसमें, चाहे तो टाइगर मरता है या आदमी मरते हैं। तो इस तरीके से हैबिटेट जो है हम लोगों ने कई बना रखे हैं, हर्बीवोर्स के लिए भी ऐसे हैबिटेट बहुत अच्छे, खेत बहुत अच्छे हैबिटेट हैं। रेसेसिव जो अपने घरों में या झोपड़ियों में जो फॉल सीलिंग, वेंटिलेटर, विंडो लेज, कोर्टयार्ड, गार्डन, पॉन्ड्स, बिल्डिंग, आपके गार्डन में 500 जीव जंतुओं का बसेरा है, वो सभी हैबिटेट हमने बनाए। थ्रेट्स टू हैबिटेट, देखिए लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन मैंने बताया कि इस तरीके से हम डेवलपमेंट कर रहे हैं जो पारिस्थितिकीय रूप से सही नहीं है, उसमें पारिस्थितिकीय बिंदुओं को लाना जरूरी है। जब हम प्लान बनाते हैं तभी जाके हम बचा पाएंगे। डिग्रेडेशन बाय ओवर यूज, लोगों के द्वारा या जीव जंतुओं के द्वारा अधिक यूज होना, जैसे घास के मैदान खराब हो गए, जंगल खराब हो गए, न्यूट्रिएंट माइक्रोफ्लोरा बार बार आग लगने से ख़त्म हो गई, पोल्यूशन ऑफ हैबिटेट हो गया, जैसे कि अब फैक्ट्रीज और थर्मल पावर स्टेशन है, फ्लाई ऐश, डेबरीज, गार्बेज, एफ्लुएंट टॉक्सिन जो लीच करते हैं, उससे हैबिटेट खराब होते हैं। ये मैक्रो हैबिटेट में मैंने बताया है, वुडलैंड हैं, ग्रासलैंड्स हैं, अब देखिए ये वेटलैंड है जिसमें कि तराई के पारासिंगा घूम रहे हैं और काफ़ी डक्स हैं, ये आपके डेजर्ट्स हैं, यहाँ पे भी 500 तरह के जीव जंतु होते हैं, ये ऊपर पहाड़ों में जो डेजर्ट है, कोल्ड डेजर्ट वहाँ है, जो वहाँ का जो वाइल्ड लाइफ है वो है, कोस्टल मरीन हैबिटेट्स हैं, मैनग्रोव्स यहाँ का बहुत ही इंपॉर्टेंट हैबिटेट है। अब ये जो मैं आपको बता रहा था कि फोटो से बताऊंगा तब आप समझेंगे, वो ये जियोमॉर्फिक मतलब ये नेचुरल तरीके से जो आपका ज्योलॉजी है, जियोमॉर्फिक ओरिजिन के जो स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे क्लिप्स हैं, आपको ये लग रहा होगा कि क्या है इसमें, क्या है बेटा। आप ये इंसेट में देखें, आप यहाँ पे दो वल्चर आपको दिख रहे हैं, तो ये जो आपके क्लिप्स के जो ओवरहैंग्स बने हुए हैं, इसके अंदर बहुत सारा हैबिटेट होता है, इसके अंदर रेप्टाइल्स, बर्ड्स, दुनिया भर के जीव जंतु इसके अंदर रहते हैं। तो देख के लगता है कि यहाँ कुछ नहीं है, मगर ये बहुत ही सुंदर हैबिटेट है जीव जंतुओं का। ये ओवरहैंग है, इसको भी कई जानवर इस्तेमाल में लाते हैं छिपने के लिए, रहने के लिए। ये टैलसेज इनको कहा जाता है, जहाँ रॉक के असेंबलेज नेचुरली अकर कर रहे हों या लोगों ने रख रखे हों, तो इस तरीके की जगहों में काफ़ी टनल्स बने होते हैं अंदर, तो टनल के अंदर रहने वाले जीव जंतु, जैसे यहाँ पे आपने देखा ये मंगूज है, ये ऐसे है टैलसेस के अंदर ये रहता है। क्रेविसेज हैं, देखिए मैंने कहा था क्रेविसेज के अंदर रेप्टाइल्स भी रहते हैं, तो ये आपको गोटा है, मॉनिटर लेजर्ड है। रवीन्स लगता है, रवीन में क्या होगा आपको कुछ नहीं दिख रहा है यहाँ। अब आप थोड़ा और नज़दीक से देखिए, देखिए दुनिया के पैराकीट्स यहाँ बैठे हैं, इसके अंदर ये होल ये बीटर्स ने बनाए होंगे या ये भी खोद लेते हैं, ये इसके अंदर ये रहते हैं।
ये ऑस्प्रेज हैं जिन्होंने अभी नेस्टिंग के लिए ग्लेज ढूंढा है, ये भी रवीन के अंदर कर रहे हैं। ये सैंड बार कहलाते हैं जो कि पानियों के बीचे से बीचों बीच ये सैंड के जो टीले होते हैं, ये एक बहुत ही अच्छा रेस्टिंग रोस्टिंग और ब्रीडिंग हैबिटेट है। इंडियन स्क्रिमर चंबल में ऐसी जगहों पर ब्रीड करता है, यहाँ की होशंगाबाद में भी इंडियन स्क्रिमर्स ब्रीड कर रहे हैं। ये देखिए रेस्टिंग रोस्टिंग के लिए कई बर्ड्स इसको यूज करते हैं, पिजन्स हैं, यहाँ पे आपके विजलिंग डक्स हैं, ये यहाँ पे हैं। बास्किंग के लिए घड़ियाल इसको यूज करते हैं। मैजिक साइट, एक सूखे हैबिटेट के अंदर सडनली आपको एक यूनिक हैबिटेट कभी कभी दिखता होगा, जिसको आप लोग सैक्रेड ग्रोव के नाम से भी जानते होंगे। तो ये ऐसी जगह हैं जो बिल्कुल नायाब होती हैं, ये बायोडाइवर्सिटी रिच एरियाज हैं, हॉटस्पॉट्स हैं। ये सूखे क्षेत्र में सडनली जो मॉइस्ट और पानी से भरा जगह आप देखते हैं या वेट देखते हैं, तो ऐसी जगह को बहुत ही इम्पॉर्टेंट समझना चाहिए। ये एक इम्पॉर्टेंट हॉटस्पॉट होता है बायोडाइवर्सिटी का। रिपेरियन एरियाज आर वेरी इंपॉर्टेंट, दे आर ऑल्सो यूनिक असेंबलेज ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट इज कि ये कॉरिडोर के रूप में बड़े बड़े जीव जंतुओं के द्वारा इसको उपयोग किया जाता है। लंबा लंबा इसको पकड़ के लोग जा सकते हैं, बशर्ते कि हम ये ध्यान रखें कि जंगलों के बाहर जो नदी नाले हैं उनके किनारे जो थोड़े बहुत वेजिटेशन है या नहीं है तो वहाँ पे लगाएं, ताकि ये कॉरिडोर के फंक्शन जो हैं इन रिपेरियन एरियाज के बने रहें। ये ड्रॉ डाउन एरिया है जो लोगों ने हम लोगों की वजह से बनते हैं, हम डैम बनाते हैं तो ऐसे एरिया है जहाँ पानी भरता है और बाद में वो रिसीड होता है। गर्मियों में जीव जंतुओं के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हैबिटेट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हरी घास उपलब्ध होती है और दुनिया भर के जानवर यहाँ इकट्ठा होते हैं। बायोलॉजिकल ऑरिजन के यूनिक हैबिटेट, अब ये सूखा पेड़ है जिसके अंदर ये आप फूल देख रहे हैं, इसमें ये मधुमक्खी आप देख रहे हैं इसके अंदर, तो ये एक हैबिटेट है मधुमक्खी का, इसके अंदर इसका छत्ता है। यहाँ देखिए आप ये क्या कहते हैं कॉपर स्मिथ, सॉरी कॉपर स्मिथ बार्बेट आपको ये होल के अंदर दिख रहा है। ये प्राइमरी नेस्ट बिल्डर है, ये खुद ही सूखे पेड़ों में छेद करके ये घर बना लेता है, बाद में दूसरे पक्षी जीव जंतु उपयोग में लाते हैं। ये जिंदा पेड़ के अंदर जब ऐसा होता है, इसको स्नैक बोलते हैं सूखे पेड़ों को जो इस तरीके के हैबिटेट होते हैं, और ये जिंदा पेड़ के अंदर जो फोडर बन जाते हैं ये फंगल एक्शन से जैसे भी बने हों बीमारी से, तो उसके अंदर ये जो जीव जंतु रहते हैं ऐसे पेड़ों को डेन ट्रीज बोला जाता है। ये देखिए और भी बड़ा डेन ट्री है ये, और जो हम अपने पार्कों में मैनेज करते हैं हैबिटेट को, तो हमारी कोशिश ये रहती है कि एज बने इकोटोन जिसको बोलते हैं, ये बहुत ही प्रोडक्टिव हैबिटेट है, ये 500 तरह के जीव जंतुओं के लिए आवास देता है। वुडलैंड वेडलैंड ग्रासलैंड, ये पन्ना का हैबिटेट आप देख रहे हैं कि बीच में केन नदी बह रही है, उधर वुडलैंड है इधर ग्रासलैंड है, बहुत ही आइडियल सिचुएशन है जहाँ पे ऐसे एज नहीं है हैबिटेट्स में, वहाँ हमें कोशिश करते हैं कि बने। रिस्टोरिंग हैबिटेट्स इन टाइगर रिजर्व, थोड़ी टाइगर रिजर्व के अंदर बता दें, टाइगर जो है इट इज द अपेक्स एनिमल इन टेरेस्ट्रियल हैबिटेट। तो क्या है कि आप जब टाइगर के लिए काम करते हो तो वास्तव में आप तरह तरह के हैबिटेट को बचाते हो, और वो सबको बचाते हैं जितने जीव जंतु हैं, इसलिए हम कहते हैं कि टाइगर बचाना एक सिंबल है। एक्चुअली हम सब कुछ बचा रहे हैं जब हम टाइगर को एक टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में बचाते हैं। ऐसे ही हम जब घड़ियाल को चंबल में बचा रहे होते हैं तो हम पूरे एक्वाटिक इकोसिस्टम को बचाते हैं। तो यही चीज़ है, टाइगर रिजर्व एक वैसे ही सिंबल एक जगह है जहाँ हर चीज़ बची रहती है। मेंटेनिंग ए हेल्दी पॉपुलेशन ऑफ टाइगर के लिए जरूरी है कि ग्रासलैंड अच्छे हों, वहाँ के जो वेलोज सॉल्ट लेक्स पेरिनियल वाटर सोर्सेज जो बाकी जीव जंतुओं के लिए उपयोगी हों उनको हम मैनेज करते हैं, और ये जो इनके केव्स डेन टैलेसेस रिपेरियन एरियाज हैं इनको मैप करते हैं, इनकी प्रोटेक्शन करते हैं। ये केव्स आदि जो हैं टाइगर्स के लिए ब्रीडिंग कवर्स हैं। छोटे चूंकि टाइगर रिजर्व्स हमारे यहाँ हैं तो उसमें क्या होता है कि बाहर में लैंड यूज तरह तरह की होती हैं, खेती होते हैं, फैक्ट्री होती हैं, तो इस तरह की स्थिति से रोड होते हैं, क्या कहते हैं रेलगाड़ी की लाइनें जा रही होती हैं, तो ये काफ़ी डिस्टर्बेंस ऑलरेडी रहता, तो ये थोड़ा सा कठिन हो जाता है हमें जानवरों को बचाने के दृष्टि से यदि देखें। एब्सेंस ऑफ ग्रासलैंड, कई जगहों पे जंगल जो है पुराने जो अगर ग्रासलैंड थे भी, कहीं जैसे रणथंभौर में गांव निकाले गए बहुत पहले 30-35 साल पहले, उन्होंने छोड़ दिया वो वापस जो है वो जंगल बन गए, तो ये थोड़ी गलती की गई उस समय वहाँ पे, क्योंकि ग्रासलैंड बहुत जरूरी है टाइगर रिजर्व के लिए,
और उनको मनाना चाहिए, बचाना चाहिए। इनअप्रोप्रिएट शेप एंड साइज, कई टाइगर रिजर्व की शेप एंड साइज ऐसी है कि शायद 3-4 किलोमीटर की विड्थ है कहीं कहीं पे और दोनों साइड में लोग रहते हैं, तो ऐसी स्थिति में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है। तो इन सब चीज़ों को ठीक करने की ज़रूरत है। ग्रासलैंड खराब होते जा रहे हैं, जैसा मैंने आपको बताया, खुद वाइल्ड हर्बी वोरा के ओवर ग्रेजिंग से हो जाता है, या कि फायर बार बार लगने से हो सकता है, अनपलाटेबल ग्रासेज आ जाते हैं, तो उसको हम मैनेज करते हैं टाइगर रिजर्व के अंदर। इंक्रोचमेंट ऑफ ग्रासलैंड बाय वुडी रीजनरेशन, जैसे मैंने आपको कहा, उसमें हम अपरूटिंग ऑफ वुडी रीजनरेशन करते हैं, वो ऑलरेडी मैनेजमेंट प्लान के अंदर प्रिस्क्राइब रहता है कहाँ होगा कैसे होगा। ओवर प्रोटेक्शन जब हम करते हैं तो कंजेशन होता है वुडलैंड का, दैट इज नॉट गुड फॉर अदर एनिमल्स, तो उसको भी हमको देखना पड़ता है कि वो भी मैनेजमेंट प्लान के अंदर ऐसे प्रिस्क्रिप्शन हो कि हम वो कर सकें। लैक ऑफ एडिक्वेट पेरेनियल वाटर सोर्सेज, ये जहाँ पे होता है हम उसको दुरुस्त करते हैं। जो बाहर का है टाइगर रिजर्व के बाहर काफ़ी सीरियस इशू है, जैसे मैंने कहा कि चूंकि ये लंबा जाते हैं टाइगर, जब पॉपुलेशन बढ़ती है तो उनको बाहर जाना है। इनको बाहर जाना इसलिए है कि उनको कोई सूटेबल हैबिटेट मिले जहाँ वो रह सकें। एक तो सूटेबल हैबिटेट बहुत ही कम बचे हैं, आने जाने के रास्ते जो हैं उसमें बहुत ज़्यादा खतरा है, लोग अपने खेतों में जो है वो बिजली की तारें बिछा लेते हैं जंगली जानवरों से बचाने के, उसमें टाइगर भी जाके मर जाता है। तो ये जो फ्रैगमेंट रोड बिल्डिंग्स सारी चीज़ें जो बन रही हैं उसमें इनके आने जाने के लिए अभी तक तो कुछ नहीं सोचा गया था, अब कुछ सोचा जा रहा है, जिसमें कि रेट्रोफिटिंग जिसको बोलते हैं, या अब जो नए बन रहे हैं उसमें किस तरीके से हम रोड बनाएं जिससे कि जानवरों के जाने के भी रास्ते बन जाएं, तो वो फोटो देखेंगे हम लोग आगे। ऑर्गेनाइज ट्रैफिकिंग ऑफ इंडेंजर्ड स्पीसीज एक बहुत बड़ा खतरा है। बायोटिक प्रेशर बढ़ता जा रहा है, उसको भी मैनेज करना पड़ता है लोगों के साथ मिलकर। ये आप देखिए कि एक टाइगर रिजर्व पेंच टाइगर रिजर्व नहीं सॉरी नागजीवा टाइगर रिजर्व है, ये कोका सेंचुरी है इधर, नवेगांव सेंचुरी है, इन सबको मिला के बनाया गया। ये बफर क्षेत्र देखिए पिक्यूलर तरीके से बना हुआ है, ये इधर बफर क्षेत्र इन्होंने दाहिने साइड नॉर्थ ईस्ट में बना रखा है, बाकी ये आपका नागजीरा है, ये नवेगांव है, और बीच में पूरे हैबिटेशन हैं, चारों तरफ हैबिटेशन हैं, ये आपकी रोड्स जा रही हैं, ये रेलवे लाइन जा रही हैं। अब इसमें टाइगर के इनफ्लो का तरीका है कि कान्हा से टाइगर इधर आ सकते हैं, तो ये आते हैं टाइगर यहाँ पे, और दिक्कत क्या होती है, ये खेतों में चले जाते हैं, वहाँ गंदे लगे हैं, वो खेतों में रहने लगते हैं, तो दिक्कत जो है वो कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति पैदा होती है, क्योंकि हम इस तरीके के टाइगर रिजर्व बना लेते हैं। ये कान्हा का नक्शा है, अब आप देखिए कि ये होटल बन गए हैं चारों तरफ, जो रास्ते थे कॉरिडोर में कान्हा पेच कॉरिडोर में जाने का या नागजीरा जाने का, वहाँ गाँव पहले से थे, होटल और बनते जा रहे हैं, खटिया में 100 से ज़्यादा होटल हो गए हैं सुना है मैंने। तो क्या हो रहा है कि जो बचे खुचे खुले एरिया थे वहाँ होटल बन जाने से अब खटिया की साइड से टाइगर कॉरिडोर के अंदर जा नहीं सकते, तो वो दिक्कत हो रही है, तो उसको भी देखना चाहिए। आजकल तो LAC बन गई हैं, उनको ये देखना चाहिए कि कौन कौन से क्षेत्र में अब कोई कंस्ट्रक्शन ना हो इस तरीके का। अच्छा, वो फेंसिंग भी डाल देते हैं बड़े बड़े क्षेत्रों में होटल बनाने के चक्कर में, तो क्या होता है कि होटल तो बन गया ठीक है, लेकिन उसके साथ जो आने जाने की खुली जगह थी वो भी बंद हो गई। इशू ऑफ हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन इंडिया, तो मैंने बता दिया, रोड बिल्डिंग, रेलवे, डैम्स, कैनाल्स, रिवर लिंकिंग, एक्सपेंशन ऑफ सिटीज, सबसे बड़ी दिक्कत ये हो रही है कि शहर भी बिना प्लानिंग के बढ़ते जा रहे हैं, जो भी नेचुरल एरियाज थे उसके अंदर हम घुस गए, अब कहते हैं कि टाइगर हमारे घर में आ गया, अरे हम चले गए उनके घर में, वो नहीं आए। ये टाइगर की जो कहानी भोपाल की, अभी हमारे यहाँ घर से 10 किलोमीटर दूर कम से कम 12-13 टाइगर घूमते हैं केरवा के जंगलों में, केरवा कटोटिया के जंगलों में, और वहाँ से सीहोर तक का रास्ता है, सीहोर से और आगे जाने का, यहाँ तक कि ओंकारेश्वर जाने तक का रास्ता है, टाइगर जा सकते हैं चाहें तो, गए भी हैं। तो सब जगह हम कुछ ना कुछ बना डाल रहे हैं, दुनिया के इंस्टीट्यूशन बन गए जंगल को, जंगल के भीतर, उसके अंदर अब इको टूरिज्म और ये सारी चीज़ें, अब चूंकि लोग जाने लगे हैं तो टाइगर रोज दिखते हैं, पहले भी थे लेकिन दिखते नहीं थे तो हल्ला नहीं मचता था, अब रोज पेपरों में छपता है। लेकिन हमने बहुत व्यवस्थाएं की हैं, वहाँ पे EI सर्वेलेंस लगा है, उसमें 5 कैमरे लगे हैं लोगों के, और टाइगर के मूवमेंट में नज़र रखते हैं, SMS अलर्ट जारी होता है, लोग ट्रेंड हैं, वो पगमार्क मॉनिटरिंग और सारी चीज़ें आजकल हो रही हैं, टाइगरों को बचा के रखना है, इसलिए पूरा प्रयास सरकार कर रही है कि टाइगर भी बचे रहें, लोगों को तकलीफ ना हो। गाँव वालों का भी इंटरव्यू किया गया, उनको टाइगर से मतलब नहीं है, लेकिन जो मीडिया है उनको बहुत मतलब है, और वो जब हल्ला करते हैं तो बाकी लोगों को तकलीफ होती है जो शासन चलाते हैं। तो
ये सब चीजों को देखना है कि विकास ऐसा करें जिससे कि हम सबको बचाएं, केवल इंसानों को बचाने से कुछ बचेगा नहीं, सबको बचाएंगे तो सब बचेंगे। व्हाट मे हेल्प क्रिएट एंड मेंटेन एंड मेक रेट्रोफिटिंग एंड डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर कंपलसरी, अर्बन प्लानिंग इस तरीके से करें जिससे सब बचें। ये कंडीशन ऑफ हैबिटेट का साइन ऑफ डिग्रेडेशन, ये वीड ग्रो कर रहे हैं, ये फिनिक्स घुस गया ग्रासलैंड में, इनको हमको मैनेज करना पड़ता है, वीड हैं एनुअल वीड्स, इनको हमको हटाना पड़ता है। ये आपके जीजीफस का कंडीशन हो गया है ग्रासलैंड में, इसको हमको खोलना पड़ता है। तो ये दीनानाथ एक ऐसा घास है जो कोई जंगली जानवर नहीं खाता, ये मवेशी खा लेते हैं लेकिन जंगली जानवर नहीं खाते। ये जंगलों में घुस गए हैं, जैसे गाँव निकाले गए वहाँ है ऑलरेडी सोरगम है या ये है, तो ये जो है किसी काम का नहीं है। तो हमारे हैबिटेट मैनेजमेंट के हिसाब से तो भी हम नहीं चाहते कि ये हमारे पार्कों में हों। हैबिटेट मैनेजमेंट इंटरवेंशन व्हाई वेयर एंड हाउ, ये हम पूछते हैं कि क्यों करना है, ऐसे नहीं एडहॉक तरीके से हम कोई काम नहीं। प्रोटोकॉल फॉर प्लानिंग इंप्लीमेंटिंग एंड मॉनिटरिंग हैबिटेट इंटरवेंशन, ये भी जरूरी है कि क्यों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, उसका नतीजा क्या चाहते हैं, वो हो रहा है कि नहीं, उसकी मॉनिटरिंग करना नितांत आवश्यक है। ये वीड इरेडिकेशन हो रहा है, ये वुडी स्पीसीज जो ग्रासलैंड के अंदर आ गए हैं उनको इरेडिकेट किया गया है, अप्रूव किया गया है। ये एक एक्सपोजर हम लोग बनाते हैं जब घास के मैदान जंगली जानवरों के ओवरग्रेजिंग से खराब होने लगते हैं, तो हम टेम्पररी इंक्लोज कर देते हैं उन क्षेत्रों को कि, और तब उसमें अच्छे घास आते हैं, फिर ये फेंसिंग हटा देते हैं, फिर वो उपयोग में आता है। इस तरीके से हम रिपीटेडली ये सब काम करते रहते हैं। ये अर्ली बर्निंग के एक्सपेरिमेंट भी कई जगह किए गए हैं कि इससे भी घास आती है, लेकिन ये बहुत स्मॉल स्केल पे करते हैं, क्योंकि मेरा मानना ये है कि आग जो है अच्छा भी और ख़तरनाक भी है। बिना अध्ययन किए आग को एक मैनेजमेंट टूल की तरह हम इस्तेमाल सूखे क्षेत्रों में नहीं कर सकते। ये देखिए ओवरग्रेजिंग बाय वाइल्ड लाइफ, ये आप देख रहे हैं, ये जो अनपलेटेबल ग्रासेस हैं वो बच गई, जब ओवरग्रेजिंग होती है तो अनपलेटेबल ग्रासेस आने लगते हैं, और ये जो अच्छे घास थे वो सब खा लिए गए, इनको सुधारना पड़ता है। ये हम जब गांव निकालते हैं तो चूंकि उसमें तरह तरह के पहले से सीड लाइजोम आदि होते हैं, साफ सफाई करनी पड़ती है, हल चलवाना पड़ता है, कई बार रिपीटेडली करना पड़ता है, तब जाके वो घास के मैदान बनाने के लायक होती है। बीच बीच में फलदार वृक्षों को छोड़ देते हैं ताकि वो भी हमारे एम्बुस के लिए और जानवरों को उपयोग में आ सके। ये देखिए ये गाँव वालों के छोड़े गए सोरगम हेल्पेंस हैं, जिनको कि काफी मेहनत से उखाड़ना पड़ता है, 3-4 बार इनके राइजोम को निकालना पड़ता है। जीजीफस निमलेरिया ये काफी फैल जाता है, इनको भी हमको मैनेज करना पड़ता है। ये देखिए ये ट्रीटेड एरिया है और लेफ्ट में जो है अनट्रीटेड एरिया है, ये घास के मैदान यहाँ लाने का काम कर दिया गया है और टेम्पररी फेंसिंग लगाई गई है जिसको बाद में निकल दिया। क्रिएटिंग एजेंट मैंने बता दिया इसके बारे में, ये सब बताने की आवश्यकता नहीं, ये गांव के मैदान बनाए जा रहे हैं। ये देखिए ट्रेनिंग हम लोगों की इस तरीके से होती है, प्रोफेसर मुरतकर हैं जो फील्ड में ही घास के मैदानों को किस तरीके से जिंदा करना है उसकी ट्रेनिंग दे रहे हैं। ये जब काम कर लिया गया मैदानों में तो ये नतीजा है उसका। सीड बैंक भी हम बनाते हैं, सीड इकट्ठा कर लेते हैं वहीं से लोकल, क्योंकि बाहर से लाएंगे तो 50 अलग चीज आ जाएगी अंदर और हमारे जो बायोडाइवर्सिटी है वो बिगड़ जाएगा लोकल। लेग्यूम के सीड भी रखे जाते हैं क्योंकि वो बहुत जरूरी है मैदानों में नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए और न्यूट्रिएंट ठीक करने के लिए। पानी के स्रोतों को भी हम मैप करते हैं, जहाँ पे पानी नहीं है वहाँ पे थंब रूल हमारा है कि 3 स्क्वायर किलोमीटर या कहीं पे 5 स्क्वायर किलोमीटर के ग्रिड के अंदर कम से कम 1 पेरिनियल वाटर सोर्स होना चाहिए। वो मैप करने के बाद जो खाली जगह होता है वहाँ पे हम नेचुरल पहले वाटर सोर्सेज ढूंढते हैं, उनको जिंदा करते हैं या अलग से बनाना पड़ता है, और मॉनिटरिंग हर समय करते हैं पानी की गहराई, उनकी क्वालिटी, उसमें कोई खराबी तो नहीं आ गई है ना, क्लीनिंग डेब्रीज जो आ जाते हैं लीफ लिटर आदि वो सब साफ सफाई करते हैं। ये हमने मैप बना रखा है वाटर होल्स के, जो मैप है संजय टाइगर रिजर्व का है, और ये आर्टिफिशियल वाटर होल्स का मैप है, और वो ग्रिड के अंदर हम ये देखते हैं कहाँ पे और जरूरत है नहीं है तो बनाने की आवश्यकता नहीं होती। नेचुरल वाटर को हम किस तरीके से यूज करते हैं, ये आपके सतपुड़ा पहाड़ों का फोटो है जिसके अंदर एक ही पानी वेस्ट होता था, यहाँ से रिस करके सड़क पे आता था, उसको यहाँ रोका है और उसको फिर नीचे पाइपलाइन से ले गए
और वहाँ पानी आया। इस तरीके से ये भी पानी बेकार हो रहा था, आता पानी सेंचुरी का है, इस तरीके से झील बना हुआ है यहाँ पे, और ये पानी भी हम नीचे ले गए हैं। ये देखिए नीचे ये बना हुआ है, ये देखिए इन पहाड़ों को आप देख रहे हैं, इन पहाड़ों से पानी है यहाँ पे, उस पानी को पाइप के माध्यम से, ये सहयाद्री टाइगर रिजर्व का फोटो है, नीचे लाया गया है मैदान में। आर्टिफिशियल सोर्सेज जैसे हैंडपम्प बना लेते हैं कई जगह, और वाटर ये उसमें वाटर होल्स बनाते हैं, कहीं कहीं पे नेचुरल वाटर है उसकी क्वालिटी चेक करने के बाद हम सोलर पंप लगाते हैं, और ये भी रास्ता पानी का है चोर बावड़ी का, और बाहर उस पानी को खींच के वाटर सोर्सेज बनाते हैं। और ये डेबरीज जिस तरीके के हैं इनकी सफाई जरूरी होती है, जो आर्टिफिशियल में ज़्यादा जरूरी है, नेचुरल है उसमें कोई जो नहीं, फ्लोइंग वाटर होता है तो वहाँ पे साफ सफाई की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, नेचुरल चीज़ है, मगर ये चूँकि आर्टिफिशियल स्ट्रक्चर है इसके अंदर जो डेबरीज है यहाँ पे काफ़ी कुछ रुक जाता है, जैसे विस्टा है जीव जंतुओं के, मोर के, लंगूर के, उसकी वजह से काफ़ी इन्फेक्शन इसके अंदर आ सकता है, सड़ते हुए पत्तों पे एस्पर्जिलस आ दिया जाते हैं। इस तरीके से सफाई होती है आर्टिफिशियल वाटर सोर्सेज की, अर्दन डैम आदि हम लोग बनाते हैं, डाइक्स ये जो डूब क्षेत्र हैं उसमें डाइक्स आदि बना के पानी रोक लेते हैं। लीगल जो प्रोटेक्शन है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, स्टेट बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ, नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ, ये सब स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं। वेरियस ऑर्डर्स एंड डायरेक्टिव्स ऑफ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, CJD सेंट्रल जू अथॉरिटी, ये सब लीगल बॉडीज हैं। मध्य प्रदेश वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन के जो इंस्ट्रक्शन हैं, ये सब लीगल हमारे पास औजार हैं जिसका हम उपयोग करते हैं। दिल्ली में एक वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल बना हुआ है। हमारे जो MP में ऑर्गेनाइज पोचिंग को रोकने के लिए सभी जगह हमारे प्रोटेक्टेड एरियाज में प्रोटोकॉल बने हुए हैं, ऑन फुट पेट्रोलिंग करने के लिए गाड़ियों से करते हैं, मुखबिर तंत्र विकास करते हैं। हम लोगों ने क्राइम इन्वेस्टिगेशन के लिए 6 यूनिट बनाई, 1 हेडक्वार्टर में है जो मेन यूनिट है, और 5 सतना, इंदौर, जबलपुर, सागर, इस जगहों पे बने हुए यूनिट्स हैं। इनका काम इंटेलिजेंस गैदरिंग करना है और लोकल अधिकारी हैं उनको इन्वेस्टिगेशन में मदद करना है। ये बहुत ही इफेक्टिव यूनिट है जो बहुत अच्छा काम कर रही है। 2013 से ये बहुत अच्छा काम किया, पेंगुलिन के केसेस में तो कई स्टेट्स में जाकर के इन्होंने 200 से ज़्यादा लोगों को पकड़ा है। तो हमारा जो अच्छा जो टाइगर रिजर्व है वहाँ पे एक ऐप बेस्ड मॉनिटरिंग सिस्टम भी है जिसमें कि स्मार्ट पेट्रोलिंग जिससे होती है और सीधा जो डेटा जो है वो फील्ड डायरेक्टर के, डिप्टी डायरेक्टर के लैपटॉप में या मोबाइल फोन पे सीधा आता है, और वो देख लेते हैं कि कौन सा गार्ड कम घूम रहा है या कहाँ पे क्या है, कहाँ गारा मिला है, कहाँ क्या मिला है, फोटोग्राफ आदि सारी चीज़ें आ जाती हैं। ऑपरेशन मानसून एक स्पेशल काम होता है जो हाथियों से गश्ती करनी पड़ती है क्योंकि गाड़ियाँ पैदल नहीं जा सकते। तो इस तरीके की फायर स्कीम सब जगह बनती है। 16 स्निफर डॉग स्क्वाड्स हैं अभी जो कि बहुत ही इफेक्टिव हैं, और ये सब ट्रेन डॉग्स हैं, अलग अलग ब्रीड के हैं, और ये काफ़ी अपराधियों को पकड़ने में हमारी मदद करते हैं। इस तरीके से पेट्रोलिंग आदि होती है। ये अग्नि सुरक्षा काम हो रहा है, फायर लाइन बर्निंग चल रही है, नाइट पेट्रोलिंग हो रही है, मानसून पेट्रोलिंग हो रही है। स्टेट टाइगर स्ट्राइक फोर्स जो मैंने बताया 5 रीजनल यूनिट है, होशंगाबाद, सागर, जबलपुर, सतना, इंदौर। साइबर सेल भी हमारे यहाँ है जो कि CDR एनालिसिस, टावर डम डेटा एनालिसिस सारी चीज़ें खुद ही करता है, ये भोपाल में बेस्ड है। ये डॉग स्क्वाड्स है, और ये इस तरीके से ये डॉग का केनल है जिसके अंदर डॉग रहता है, इसकी काफ़ी देखभाल किया जाता है, और डेडिकेटेड लोग इनके लिए रहते हैं जो जब तक ये डॉग रहेगा तब तक ये लोग इनके साथ ही रहेंगे। तो इस तरीके से ये चेकिंग आदि होती है। हेल्थ मैनेजमेंट जैसा मैंने कहा 2000 से हमारे यहाँ जो है वेटनरी डॉक्टर्स हैं जो कि डेपुटेशन पे आए थे, तो इन लोगों ने बहुत ही अच्छा काम किया, वर्ल्ड क्लास वेटनरियंस हमारे यहाँ हैं। इसके अलावा हम लोगों ने सेंटर भी बना रखा था, अभी भी है, फॉरेंसिक जुड़ गया उसमें। ये देखिए जो हम टाइगर लेके आए बाहर से पन्ना में किस तरीके से रिलीज किया गया, ये वही हमारी पेंच से लाई गई टाइग्रेस है T4।
अब जो मैं बात कर रहा था कि क्या होता है जब आदमी डेवलप करता है, आदमी जब डेवलप करता है तो जानवर मरते हैं, तो ये इस तरीके से जब बनते हैं सड़क और इसमें कोई इनके आने जाने के लिए जगह नहीं छोड़ी होती तो इस तरह की सिचुएशन आती है। अब ये एक बहुत ही रेयर स्पीसीज है जो हाल में ही हम लोगों ने देखा कि ये पहाड़ों में रहने वाला लुटरा लुटरा जो ऑटर है, हमारे यहाँ स्मूथ कोटेड ऑटर हैं लेकिन ये वाला स्पीसीज जो है पहली बार हमें सतपुड़ा के जंगलों में पहाड़ों में दिखा। तो ये जो रेयर लुटरा है नयनपुर के पास रोड एक्सीडेंट में मरा हुआ मिला एक सैंपल। तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं। ये देखिए जो एलिफेंट के आने जाने के रास्तों पे सड़कें बनी हुई हैं, रेलवे लाइन बनी हुई हैं, तो आखिर जाएँ कहाँ। इस क्षेत्र में काफ़ी एक्सीडेंट होता है। ये राजा जी का फोटो है कांसरों के पास। तो यहाँ पे WTI के साथ मिलकर इन लोगों ने कुछ दस्ती व्यवस्था की, अलर्ट सिस्टम जारी होता है, फिर भी एक्सीडेंट होते हैं। तो इन सब के लिए कुछ करने की आवश्यकता। अब देखिए बाहर से जो छोटे मोटे कंट्री भी हैं उन लोगों ने बहुत कुछ किया हुआ है। ये देखिए आप ओवर ब्रिजेज बने हुए हैं, है अंडर पासेज बने हुए हैं, ये एलिफेंट कीनिया का है, ये एलिफेंट निकल के आ रहे हैं टनल से, है ना, ये डियर यहाँ से क्रॉस कर रहा है। तो ये आज से नहीं 2500 साल पहले से इस तरह की चीज़ें हो रही है। इतना बड़ा देश है, ये बहुत हल्ला मचाने पे अब शुरू हुआ है हिंदुस्तान में ये सब। ये अच्छी बात है, शुरू तो हुआ। फिर ये देखिए नीदरलैंड्स का है, ये चाइना में किस तरीके से उन्होंने पूरा जंगल ऊपर बना रखा है। तो डेवलप करें लेकिन इस तरीके से करें कि बाकी जीव जंतु ही बचे रहें। ये वायाडक्ट बोलते हैं मलेशिया का है, इसके नीचे जंगल है दोनों साइड, यहाँ से आने जाने के रास्ते हैं। इस तरह की व्यवस्था अभी पहली बार NH7 जो पहले कहा जाता था 44 कहलाता है, पंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र और MP दोनों का जो कॉरिडोर का रास्ता है जो कान्हा तक जाता है, बाकी महाराष्ट्र के जंगलों में जाता है, उसके ऊपर सड़क बनती है अगर चौड़ी तो बहुत मुसीबत थी, कोई टाइगर क्रॉस नहीं कर पाता। अब ये इस तरीके की सड़क बनी है। देखिए आप फिर नीचे का हिस्सा यहाँ दिख रहा है, ये नीचे के जो गैप है इसमें WI ने स्टडी किया है, बहुत सारे जीव टाइगर इंक्लूडेड अब इसका उपयोग कर रहे हैं। तो इस तरह की व्यवस्था क्यों नहीं कर सकते हम, है इतना बड़ा देश है, जो छोटे देश मलेशिया जैसा देश कर सकता है, थाईलैंड कर सकता है, तो हिंदुस्तान क्यों नहीं कर सकता। तो अब शुरू हुई है, अच्छी बात है, मुझे उम्मीद है कि आगे भी होगा। धन्यवाद। मेरा ये समाप्त हो गया, किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ सकता। शाश्वत सर मैडम मिस्ट्री पर, हाँ थैंक यू वेरी मच सर फॉर एक्सप्लेनिंग इन सच एन इजी एंड अंडरस्टैंडिंग लैंग्वेज। यू हैव टोल्ड वेरी गुड इंफॉर्मेशन अबाउट वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट एफर्ट्स। एवरीबडी हैज एंजॉयड योर टॉक वेरी मच एंड अ लॉट ऑफ पार्टिसिपेंट्स आर अप्रिशिएटिंग योर टॉक बाय कमेंटिंग एक्सीलेंट प्रेजेंटेशन, नॉलेजेबल सेशन, वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन एंड मेनी मोर। So there are some queries of the participants. I'll take you one by one. The first question is, recently in Simlipal Tiger Reserve, millennium strip disease is increasing in tigers due to inbreeding in them. Sir, what can we do to overcome this situation? You can also see the question on your screen, sir. मैं हाथ इसलिए रहा हूँ कि उसमें जो word disease यूज हुआ है वो थोड़ा सा गलत है। Disease नहीं है ये aberration है, ये disease। ये कभी mutation हुआ होगा isolated population होने की वजह से, और वो क्या है क्योंकि population में वो recessive gene है जो ये black color को enhance करता है, और जब recessive दो genes साथ में आ जाते हैं मेटिंग की वजह से तो ये कलर दिखता है। ऐसा नहीं है दोनों कलर के टाइगर हैं वहाँ पे, हाँ, तो वहाँ पे इनब्रीडिंग की वजह से, आइसोलेशन की वजह से ऐसा हुआ है। जैसे कि हमारे यहाँ वाइट टाइगर भी हैं, रीवा के जंगलों में मिले थे, अब तो जंगलों में नहीं है, अब केवल जू में है। अब उनको वाइट रखने के लिए लगातार उनकी इनब्रीडिंग होती है जो कि एक गलत चीज़ है। इसको जू के जो अमेरिकन जू क्या कहते हैं उसका यूनियन, उन्होंने मना भी किया कि इस तरीके से मत कीजिए। तो ये एबरेशंस हैं, ये डिजीज नहीं है, ये म्यूटेशन है। जैसे सिकल सेल एनीमिया लोगों में होता है, है ना, तो सभी बच्चों में नहीं होता लेकिन कहीं पर रिसेसिव जीन आ जाता है तो उसको हो जाता है। तो ये वो चीज़ है, ये एक नेचुरल चीज़ है, एक एबरेशन के रूप में जो कि नेचर में अपने आप समाप्त हो जाती है कुछ दिनों में, यदि फ्लो ऑफ जीन्स दूसरी जगहों से होता रहे।
तो अब जैसे भी कोशिश की थी वहाँ पे दूसरी जगहों से टाइगर लाके बचाने की, सतकोशिया में जो भी फेल हो गया किसी वजह से, तो यहाँ पे भी वो अगर करेंगे प्रोबेबली आई थिंक की सिचुएशन चेंज होगी। लेकिन ये लोग चाहते हैं कि नहीं, कई लोग चाहते हैं हिंदुस्तान में कि वाइट टाइगर फिर से जंगल में चले जाएं, तो मेरे मुझे हंसी आती है सुन के, क्योंकि अब कोई ऐसा स्टॉक बचा नहीं है जो कि वास्तव में जंगली वाइट टाइगर का स्टॉक है। अब जो भी है हैवली इनब्रीड किया हुआ है, और उसमें न केवल वो वाइट जीन का इनब्रीडिंग का है, उसमें बहुत सारे ऐसे रेसेसिव जीन आ गए हैं इनब्रीडिंग की वजह से, जिससे 50 अलग अलग बीमारियां और इन वाइट टाइगर्स के अंदर हैं। तो इनको जब जंगलों में आप छोड़ेंगे तो क्या होगा? तो यही है, ये जो मेलानिन वाला जो है वो डिजीज नहीं, उसको अबरेशन बोलें, और ये एक नेचुरल चीज़ है, और वो इस वजह से है क्योंकि वो आइसोलेटेड पॉपुलेशन हो गया है, और उसको किया जा सकता है ठीक यदि उसमें दूसरे जीन्स ला के डाले जाए। आगे थैंक यू सर। द सेकंड क्वेश्चन इज हाउ इनब्रीडिंग एंड नेचुरल चेंज अफेक्टेड द टाइगर्स पॉपुलेशन। क्या फिर से बोलें सर? हाउ इनब्रीडिंग एंड नेचुरल चेंज, हाउ इनब्रीडिंग एंड नेचुरल चेंज अफेक्टेड द टाइगर्स पॉपुलेशन। मैंने अभी उसका जवाब दे दिया आपको। देखिए ऐसा है कि ये एक तो एग्जांपल आपको वाइट टाइगर का थे, दूसरा आपका ये ओडिशा वाला एग्जांपल है। बाकी जो टाइगर का मूवमेंट आज भी हो रहा है, यहाँ तक कि कान्हा के टाइगर्स के जीन्स श्रीशैलम के टाइगर रिजर्व में भी मिले, तो ये अभी भी अगर ये जो मैं कॉरिडोर की बात कर रहा हूँ, ये टाइगर मूवमेंट की जो बात कर रहा हूँ, यदि ये हमारे डेवलपमेंट के एजेंडा की वजह से बंद हो जाएंगे तब ये सीरियस सिचुएशन आएगी। अभी ऐसी इनब्रीडिंग की भयानक सिचुएशन नहीं है कि हमें बहुत ज़्यादा चिंतित होने की जरूरत नहीं। हाँ, हमें चिंतित होना है कि विकास की जो कार्य हैं उसके अंदर इकोलॉजिकल कंसर्न को लाएं और ये जो कॉरिडोर हैं उनको जिंदा रखें, नहीं तो ये सब आइसोलेटेड पॉपुलेशन हो जाएंगे, इनब्रीडिंग होगी, इनब्रीडिंग डिप्रेशन होगा धीरे धीरे। वो नेचुरली जब रेसेसिव एलील रहते आ जाते हैं साथ में, तो नेचर की प्रक्रिया है, आइदर वो डोमिनेंट जीन से उसको मास्क करती है या उसको समाप्त कर देती है, नेचर से वो गायब हो जाते हैं, तो यही होगा। तो अभी चिंता की बात नहीं है, ऐसी इनब्रीडिंग की सिचुएशन नहीं है टाइगर्स। ओके सर, सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज मैम कैन यू डिस्प्ले द नेक्स्ट क्वेश्चन शिवा मैडम। ये सर रिसेंटली Pseudomelanin इन ऑलमोस्ट 37% ऑफ टाइगर्स ऑफ सिमलीपाल टाइगर रिजर्व इज फाउंड। सर प्लीज गिव योर ओपिनियन टू ओवरकम दिस सिचुएशन। मैं तब से बोल रहा हूँ सेम थिंग आई एम टेलिंग, नहीं इसलिए है कि वो एक आइसोलेशन हो गया सिस्टम जियोग्राफिकल, तो जो बाहर से जो जीन फ्लो था वो बंद हो गया है, तो वो जो रेसेसिव म्यूटेशन था वो जब साथ में आता है तो 37% टाइगर आपके Pseudomelanin वाले हैं। तो अब ये इसका तरीका यही है, यदि आप नहीं चाहते हो कि वैसा हो तो फिर दूसरे जीन को लाओ, जैसे सतकोशिया में कोशिश की गई थी, कान्हा से गए थे टाइगर, तो वहाँ भी लेके जाओ उसी जगहों से टाइगर हैं, अगर आपको वो नहीं चाहिए। लोगों को तो चाहिए, क्या ये बड़ा यूनिक है, उसको तो रहना चाहिए जंगल में, तो वो सोचते हैं कि अच्छी चीज़ है, तो ऐसा कोई भारी समस्या नहीं। ये कभी पेपर चल पड़ा है उसकी वजह से काफ़ी हल्ला हो रहा है, ऐसी कोई नई चीज़। थैंक यू आंसर्ड द क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज सर ये आई थिंक दिस क्वेश्चन इज यू आर ऑलरेडी आंसर मैम। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। मोस्ट ऑफ द रिस्पोंडेंट्स ऑफ त्रिपुरा क्लेम दैट एक्सेसिव रबर प्लांटेशन इन त्रिपुरा इज द मेन रीजन ऑफ ह्यूमन प्राइमेट कॉन्फ्लिक्ट्स। सर हाउ टू कंट्रोल इट। अब ये इसके बारे में ज्यादा मैंने पढ़ा नहीं है, मैं तो कॉमन सेंस से कह सकता हूँ, नेचुरल हैबिटेट जब बिगड़ेगा है ना, जो नेचुरल हैबिटेट है उसके अंदर यदि आप एक्सेसिव रबर प्लांटेशन कर देंगे तो कॉन्फ्लिक्ट तो बढ़ेगा, जैसे ही आप हैबिटेट खराब करेंगे तो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा। आई हैव नॉट रेड इट सो आई डोंट नो व्हाट एग्जैक्टली इज द प्रॉब्लम देयर, सो आई कांट क्लेम कि आई एम टेलिंग यू द राइट थिंग, बट कॉमन सेंस यही है कि हैबिटेट बिगाड़ेंगे कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा, ये हर जगह होता है, या उनके बिहेवियर को बिगाड़ दें, उनके हैबिटेट को बिगाड़ दें, है ना। थैंक यू सर। So I think sir this is the last question and everybody is saying thanks a lot sir, thank you, and very knowledgeable session, very good session.
So thank you, sir, for solving the queries of the participants. Now moving the program ahead, I invite Dr. Meena Lakhani, Professor and Head, Zoology and Biotechnology Department, and the convener of the program, for giving concluding remarks. Over to you, ma'am. Thank you, sir. Thank you for your excellent presentation and nicely explaining the strategy and efforts of India's wildlife conservation with special reference to MP. Your slides are also very nice. Your language was also very simple and easily understandable. We all must be benefited with your talk. Once again, thank you for sharing your knowledgeous views and spent your precious time with us. Thanks a lot on behalf of our institution, sir. Sir, आपने बहुत ही अच्छे से वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन की क्या स्ट्रेटजी हैं और क्या एफर्ट्स किए जा रहे हैं एमपी में, इसको बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया और आपने जो स्लाइड्स बताई हैं उन स्लाइड्स से मुझे पूरा विश्वास है कि सभी पार्टिसिपेंट्स को ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया है कि आपने हैबिटेट्स के बारे में इस तरह से बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कि क्या क्या हैबिटेट्स होती हैं इनकी, इसके अलावा किस तरह से वाटर सोर्सेस हैं, अगर नहीं है तो आर्टिफिशियल वाटर सोर्सेस को किस तरह से मेंटेन करना है, किस तरह से उनको बनाना है और इन आर्टिफिशियल वाटर सोर्सेस को फिर किस तरह से सफाई करके और इसको मेंटेन करके रखना है। इसके अलावा आपने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन लीगल एक्ट के बारे में खूब अच्छे से समझाया, वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल के बारे में जो प्रोटेक्शन एक्टिविटीज़ हैं उसके बारे में, साइबर सेल, वाइल्ड लाइफ हेल्थ मैनेजमेंट और रेस्क्यूज़ के बारे में आपने जानकारी दी। सर, आपका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ और आपको आभार देती हूँ कि आपका जो टॉपिक है उसको आपने इतनी अच्छी तरह से कवर किया है और सबसे बड़ी बात ये थी कि आपने जो लैंग्वेज सर यूज़ की, इतनी सिंपल लैंग्वेज थी कि सभी को बहुत अच्छी तरह से समझ में आया है। तो मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ और आपका आभार करती हूँ हमारे सभी पार्टिसिपेंट्स की तरफ से भी और हमारे इंस्टीट्यूशन की भी तरफ से। मुझे खुशी है कि लोगों को ठीक लगा सर, बहुत अच्छे से समझ में आया, बहुत अच्छे से समझ में आया सर, आपने इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया और इवन आपकी जो स्लाइड्स थी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में वो भी इतनी अच्छी थी कि सभी को बहुत अच्छे से समझ। Thank you very much, madam, for concluding remarks and summarizing the session. Now at the last, I invite Dr. Pratibha Khan, madam, Assistant Professor, Zoology Department, for giving vote of thanks. Over to you, ma'am. Thank you, Shashwat sir. Good afternoon to everyone. Zoology and Biotechnology Department द्वारा Wildlife Conservation in India, the Changing Paradigm विषय पर 7 दिवसीय ई वर्कशॉप प्रोग्राम जो आयोजित किया जा रहा है, मैं उसके लिए आप सब उसमें भाग लेने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करती हूँ। मुझे आभार के लिए यहाँ उपस्थित हुई हूँ। मैं सर्वप्रथम बहुत ही आभारी हूँ कार्यक्रम के मुख्य अतिथि डॉक्टर सुहास कुमार सर की, जी आपने इंडियाज वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज एंड एफर्ट्स विद द रेफरेंस टू मध्य प्रदेश विषय पर बहुत ही अनुवर्धक जानकारी दी। चूंकि हम मध्य प्रदेश के ही निवासी हैं तो हमें अपनी ही वन्य संपदा के भंडार की जानकारी होनी ही चाहिए। आपकी स्लाइड्स बहुत ही सुंदर थी सर, निश्चित ही आपके द्वारा दी गई महत्वपूर्ण जानकारियां हमारे प्रतिभागियों के लिए लाभदायक सिद्ध होंगी। मैं आभारी हूँ कार्यक्रम के संरक्षक अध्यक्ष एवं प्राचार्य प्रोफेसर डॉक्टर एच एल अनिजवाल सर की, जिनका मार्गदर्शन हमें सतत प्राप्त होता रहता है। मैं आभारी हूँ कार्यक्रम की कन्वीनर डॉक्टर प्रोफेसर लीना लखानी मैडम की, जिन्होंने इस ज्वलंत विषय पर 7 दिवसीय जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया, क्योंकि यह एक ऐसा विषय है जिस पर सभी का ध्यान केंद्रित करना बहुत आवश्यक है। मैं आभारी हूँ मिस्टर शाश्वत निगम की, जिन्होंने आज के कार्यक्रम का सुंदर संचालन किया। मैं आभारी हूँ मिस नेहा कोष्टी मैडम की, जिन्होंने अतिथि परिचय करवाया। तकनीकी सहयोग के लिए मैं आभारी हूँ मिस शिबा खान एवं मिस्टर शाश्वत निगम की, और सर्वाधिक आभारी हूँ मैं सभी पार्टिसिपेंट्स की, क्योंकि आप सबकी उपस्थिति तथा सक्रिय भागीदारी के बिना यह कार्यक्रम सफल नहीं हो सकता। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद अखंड मैडम. आज के प्रोग्राम की फीडबैक लिंक चैट बॉक्स पर आप लोगों को शेयर की जा रही है. आप लोग फीडबैक लिंक को केयरफुली भरिएगा, अपनी ईमेल आईडी को भी केयरफुली लिखिएगा. फीडबैक लिंक भरने के बाद ही आप मीटिंग से लीव करेंगे. टुडे सेशन, वी विल मीट अगेन टुमारो 8:11 AM. जय हिंद, जय भारत.